सत्यनारायण सर? यस सो हाँ आई सर, सो यू कैन यस स्टार्ट. ओके फर्स्ट आई वेलकम आवर गेस्ट स्पीकर फॉर टुडे स्पीक ऑन दी वाटर फॉर एनवायरमेंट सो यू नो ही इज अ हाइड्रोजियोलॉजिस्ट एंड ही इज एन एक्सपर्ट इन दिस फील्ड एंड ही इज अ रोटेरियन दैट्स दैट्स That's something we should be all proud of because they do sort of work for the social upliftment of people in around the country. And he has been involved in mass campaigning on groundwater and water recharge. He's been involved in Sankalp, taking a vote on how to, how to recharge, why and how to do that. Awareness, bringing about awareness about tree in environmental tree plantation and various social services. So, water is a very crucial issue. It's sometimes called the third world war, in this, even though India is an abundant country for water resources, but we don't utilize it in a proper way. So the excellent example I can give you on water management, it's studied enormously, is Angkor Wat in Cambodia. It's the lower Mekong Delta, where a lot of study has been done on Angkor Wat, how that, because they what we have in India, dry season and wet season. So in Angkor Wat, a lot of study has been done. So I think in India also, we should work in this. Once the wet season, there is an increase in the size of flooding of the water, and then in the dry season, it goes down. So in Angkor Wat, the beauty is in the wet season you can get water at the ground level, and in dry season you get water in just 5 meters under the ground. So that is the beauty of the Angkor Wat. I think all we should also work on Angkor Wat, similar to Angkor Wat in India, in context of India. And with that introduction, I like to hear from the experts about water and how we can think globally and act locally. So that's the message I think our speaker is already going to help us out of all this. Thank you. Thank you so much, Director Sir. Now I want to give a short intro of today's speaker. He is double postgraduate in geology and applied geology with specialization in groundwater resource management. He was national nodal officer of National Drinking Water Security Projects and designated more than 400 mega rainwater projects all over the country. He has participated in various talk shows on TV and radio and awarded with the social award Awaz A Indore. Currently, he is the main advisor in water resource management. He has founded many projects and campaigns for awareness regarding water recharge and management and involved in many youth activities. So I am very obliged to welcome such a great personality to address today's webinar. So, Sudhir Mohan Sharma, sir, over to you. You can start here. Thank you very much for the nice introduction. And I'd like to tell the audience that today is the World Environment Day. So a very big and warm greeting to all of you for on this World Environment Day. The theme for World Environment Day this year is biodiversity. And you will be glad to know that say around 7 or 8 years back, or 9 years back, I was awarded with the best biodiversity concentration award by Government of Madhya Pradesh. So that's just an information that biodiversity के बारे में हम उस time भी सोचते थे 10 साल पहले भी, और Government of Madhya Pradesh ने बाकायदा एक award institute किया था, और हमारे एक project में बहुत ज़्यादा biodiversity थी, जिसके लिए हम awarded हुए थे, जिसके लिए award किया गया था. मैं audience को बताना चाहूँगा कि आप सब चूंकि मध्य प्रदेश से है ज्यादातर लोग, तो मैं हिंदी में ही बात करूंगा, हिंदी और इंग्लिश मिक्स्ड, क्योंकि हिंदी मेरी मातृभाषा है और अंग्रेजी वो भाषा है जिसमें मेरी शिक्षा दीक्षा हुई है. तो हम लोग हिंदी और इंग्लिश में मिक्स बातचीत कर सकते हैं.
और उसका एक अपना अलग मजा है हिंदी और इंग्लिश मिक्स बात करने का, क्योंकि बहुत सारे शब्द, बहुत सारे फ्रेज, बहुत सारे एक्सप्रेशंस ऐसे हैं जो दोनों भाषाओं में अलग अलग हैं और दोनों भाषाओं में कॉमन नहीं है। तो हम बात करेंगे इंग्लिश में और हिंदी में कुल मिला के, और हम जो बात करना चाहेंगे वो करना चाहेंगे वाटर और एनवायरनमेंट पे। जो टॉपिक हमने आज लिया है वाटर एंड एनवायरनमेंट, तो पे हम बात करें। और प्रियंका मैम, तो इट इज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे वेबिनार बाय विक्रांत ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट्स। आई बिलीव वी आर लाइव इन इंडिया। प्रियंका जी, आई जस्ट वांट टू कंफर्म वेदर यू आर एबल टू सी माय प्रेजेंटेशन। यस सर। ओके, वंडरफुल। So this is what we are going to talk today, water and environment. Now hum sab chintit hain, hum sab worried hain, we are all worried, and we are worried about what? We are worried ki hum pani ke liye chintit hain, pani jal sanrakshan ke liye panchayaton ke karyon pe hum zor de rahe hain, jal sanrakshan zarurat bhi hai aur kartavya bhi hai, kahin aankhon mein hi na reh jaye pani, jal sanrakshan ke prati kare jagruk, ye bahut sari headlines jo hain ये हमारे सामने आती है, स्पेशली वर्ल्ड वाटर डे से वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के बीच में। ये बड़ा सुखद संयोग है कि वर्ल्ड वाटर डे हमारा आता है मार्च में, 22 मार्च को, और वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे आता है 5 जून को, और इस बीच में हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट की पूरी गर्मी का मौसम होता है, तो वर्ल्ड वाटर डे से वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के बीच में। और इसी समय में सबसे ज्यादा एक्टिविटीज हमारी पानी और एनवायरनमेंट के ऊपर चलती है, तो बहुत ज्यादा हमारी चिंताएं होती हैं। लेकिन उसके बाद भी पता नहीं क्यों, मुझे भी शायद रीजन समझने में समय लगेगा, लंबे समय से हम काम कर रहे हैं जल संरक्षण पे, उपाय खोज रहे हैं, आम जनता, किसान, सब लोग व्यक्तिगत रूप से भी, लेकिन उसके बाद भी देखिए हमारे नीति आयोग को क्या कहना पड़ता है। हमारा नीति आयोग, जो हमारी देश की सर्वोच्च प्लानिंग इंस्टीट्यूट है, नीति आयोग, वो कहता है कि हम इस सदी के सबसे बड़े जल संकट से गुजर रहे हैं। जबकि हम जल संरक्षण पे और जल संवर्धन पे काम कर रहे हैं करीब करीब 40 साल से, या उससे भी पहले से, बहुत पहले से, अभी हम आगे देखेंगे हम कब से काम कर रहे हैं जल संरक्षण के ऊपर, लेकिन फिर भी हर गर्मियों में हम लोग वहीं पे आ खड़े होते हैं और जल संकट हमारे सामने रहता है। बहुत सारे फोटोज आप देखते हो, बहुत सारे पिक्चर्स आप देखते हो इस तरह के, जहाँ पे कि गाँव में जो किसान है, गाँव में जो ग्रामीण जनता है, वो किसी कुएं से पानी भर रही है। मजे की बात यह है कि इस फोटो में आप देखेंगे ये कुएं में भी पानी नहीं है, एक्चुअली ये जो भीड़ लगी हुई है ये इसलिए है क्योंकि एक पानी का टैंकर कहीं दूर से आया है और वो पानी का टैंकर इस कुएं में पानी डाल के चला गया है। तो भूजल नहीं है, ग्राउंड वाटर नहीं है, वो कुआं जस्ट एक स्टोरेज टैंक का काम कर रहा है और उसके पीछे इतनी भीड़ पानी लेने के लिए लगी हुई है। सिमिलरली ये जो फोटो है नीचे बॉटम स्क्रीन पे, ये किसी शहर का है, दिल्ली का है, दिल्ली मिल्क स्कीम का जो टैंकर है, दूध का टैंकर, उसमें पानी भर के लाया जा रहा है। तो मतलब यह है कि पानी का संकट गांव में और शहर में एक जैसा है, बिल्कुल एक जैसा है। शहरों में भी उतनी ही मुसीबतें हैं जितनी गांव में है। फैक्ट्स बहुत सारे हमारे सामने आते हैं, 73% ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ इज कवर्ड विद वाटर, ह्यूमन बॉडी इज 73% वाटर, नेक्स्ट वर्ल्ड वॉर वुड बी फॉर वाटर, बिन पानी सब सून, ये सब चीजें हमारे सामने आती रहती हैं। और मेरे जैसा कोई साइंटिस्ट या कोई नेताजी या कोई सामाजिक कार्यकर्ता, ये सब आके हमको गर्मियों में, हमको, आपको, सभी को गर्मियों में आके बताने लगते हैं कि भाई पानी बचाओ, बहुत सारी पानी की दिक्कतें, बहुत सारी पानी की स्टैटिस्टिक्स आती रहती हैं सामने। अब होता क्या है, हमारे मन में से या श्रोताओं के मन में से कम निकलता है, पक गए भाई ये सब सुन सुनते, 40 साल से सुन रहे हैं, कब तक हमको बोलते रहोगे कि पानी बचाओ, पानी बचाओ, थर्ड वर्ल्ड वॉर वुड बी फॉर वाटर, 73% वाटर दिस, 80% वाटर दैट, कब तक सुनेंगे। और ये फोटोग्राफ जो है, ये फोटोग्राफ एक्चुअल फोटोग्राफ है जो राजस्थान की मेरी किसी एक सभा का है, जब मैं राजस्थान में किसी मीटिंग को एड्रेस करने गया, वहां पे महिलाएं जो है बिल्कुल बोर होके और भाषण सुनने बेचारी धूप में बैठी हुई थी। मैंने फोटो ले लिया कि देखो ऐसा अत्याचार तो कम से कम नहीं करना चाहिए, लेकिन ठीक है हमको भी बातचीत करना चाहिए पानी के लिए और पानी के ऊपर बात करते हैं। So can we change the topic? Let's change the topic. जैसे ये मछली जो है, ये अपना पात्र जो है, अपना fish pot change कर रही है. We can change the topic. Just to avoid boredom.
पानी वानी छोड़ के थोड़ा सा दूसरा टॉपिक पे आते हैं। ये टॉपिक है हमारा, नहीं ये तो टॉपिक नहीं हो सकता, इंटरेक्टिव ज्यादा नहीं है सेमिनार, इसलिए मैं बता दूं आपको, नहीं तो ये क्वेश्चन है बहुत अच्छा कि इनका नाम क्या है। इनका नाम है सचिन, नॉट सचिन तेंदुलकर, ये सचिन जो है बहुत पुराने सचिन है और हमारे जमाने के, मेरी पीढ़ी जो है वो आज के बच्चों की पीढ़ी नहीं, मेरी पीढ़ी के बड़े सफल हीरो हैं। और ये गाना किस फिल्म का है ये भी एक क्वेश्चन है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो गाना जो इस पिक्चर का में जो शूट किया हुआ दिख रहा है वो फिल्म गीत गाता चल का है और ये बॉलीवुड में बनाई गई थी 1975 में। और अब मैं एक यहाँ पे वीडियो प्ले करने की कोशिश करता हूँ। प्रियंका जी आप बताइएगा वीडियो प्ले हो रहा है या नहीं हो रहा है। यू आर ट्राइंग टू प्ले वीडियो हियर और ये है नदिया का पानी, पानी की हर एक बूंद देती जिंदगानी, ऑडियो पे ध्यान दीजिए, बरसे बरसे जमीन से मिले, नीर के बिना तो भैया काम ना चले, जो बातें याद आ जाती हैं। और ये एक गीत है फिल्म गीत गाता चलकर, ऑडियो आपने सबने सुना, वीडियो बहुत खूबसूरत है मैं बताऊं, पर कुछ टेक्निकल रीजन से हम वीडियो यहाँ पे नहीं देख पा रहे हैं, बट ऑडियो आपने सुना, ऑडियो बहुत सुंदर है। और ऑडियो क्या था, ऑडियो ये है, चांदी सा चमकता ये नदिया का पानी, पानी की हर एक बूंद देती जिंदगानी, अंबर से बरसे जमीन से मिले, नीर के बिना तो भैया काम न चले, ओ भैया काम न चले, ओ मेघा रे जल जो ना होता तो ये जग जाता। अब आप देखिए ये जो फिल्म है ये बनी थी 1975 में, 1975 यानी 45 years ago, 45 साल पहले हमारे कवि फिल्मों में गीत लिखने वाले भी पानी की चिंता करते थे। और कितनी सुंदर लाइन है ये, इसमें इसमें पानी की बहुत बड़ी फिलॉसफी है, पूरी फिलॉसफी है करीब करीब, और इसीलिए ये गीत मुझे बहुत प्रिय है। जो वो पहली लाइन है ना, चांदी सा चमकता है नदिया का पानी, दैट स्पीक्स ऑफ वाटर क्वालिटी। व्हेनेवर वी वांट टू से कि भाई पानी बहुत स्वच्छ है, हम कहते हैं चांदी सा चमक रहा है, सो द पोएट इज आस्किंग, द पोएट इज एक्चुअली नरेटिंग द वाटर क्वालिटी, देन पानी की हर एक बूंद देती जिंदगानी। वी ऑल नो वी कैन नॉट स्टार्ट, वी कैन नॉट कंटिन्यू लाइफ विदाउट वाटर, वी कैन नॉट इवन स्टार्ट लाइफ विदाउट वाटर, अंबर से बरसे जमीन से मिले, सी हाउ वंडरफुली इज एक्सप्लेन द वाटर साइकिल टू यू, अंबर से बरसे आसमान से बरस रहा है और जमीन के अंदर से भी मिल रहा है, जमीन से मिले नदियों से मिल रहा है कुओं से मिल रहा है, वो जमीन से आपको पानी मिल रहा है, नीर के बिना भैया काम ना चले, बहुत सारे वाटर यूजेज है, उस आपका कुछ काम नहीं हो सकता, आपका बहुत सारे काम होते हैं पानी से जो कुछ नहीं हो सकते अगर पानी ना हो तो। और लास्ट लाइन इज जस्ट अमेजिंग, ओ मेघारे जल जो ना होता तो ये जग जाता जल। अब ये जल दो शब्दों में फर्क देखिए, जल और जल, एक जल जो है वो तो पानी के लिए और दूसरा जल जो है बर्निंग के लिए। जस्ट इमेजिन इन 1975 ए बॉलीवुड पोएट इज टॉकिंग अबाउट क्लाइमेट चेंज, जल जो ना होता तो ये जग जाता जल, पानी नहीं होगा तो आपकी अर्थ का टेम्परेचर राइज कर जाएगा, आपकी पृथ्वी जल जाएगी, जग जाता जल, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल लाइंस। तो ये कुछ चीज है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था। एक और हॉलीवुड, अब हम बॉलीवुड से हॉलीवुड पे चलते हैं, हॉलीवुड में भी बहुत अच्छी मूवीज बनी है पानी के ऊपर, एक फिल्म बनी है ब्लू गोल्ड, उसका ट्रेलर है यहाँ पे और मैं उसका एक वीडियो प्ले करता हूँ, लेकिन शायद आपको ऑडियो उसका आ जाएगा तो ऑडियो तो सुन ही सकते हैं कम से कम। ये बता रहा है ये ऑडियो या वीडियो अगर आप देख पा रहे हैं। One thing that most people don't know is that the world is desertifying very quickly. We are becoming a desert and there's nowhere to go in the world to get away from this. They've already mapped out what are going to be the most intense areas of potential conflict.
People think that water privatization is just a problem in the developing world, but we have the very same situation in the U.S. When the water system doesn't work, then the civilization goes. They handed power over to big water companies who want to create a kind of water cartel so that one day every single drop of fresh water in the world will be privately owned and controlled. These corporations aren't accountable to the communities that they serve. They're accountable to their shareholders. और ये भी समझना होगा कि ये खाली सिर्फ आपके इंडियन सबकॉन्टिनेंट की या कुछ पिछड़े हुए देशों की कहानी नहीं है, ये पूरे विश्व की कहानी है कि जहाँ पे भी पानी नहीं है वहां पे मनी नहीं है, वहां पावर नहीं है, जिनके पास पानी है उनके पास पावर है। एक और ब्यूटीफुल मूवी मुझे याद आती है, लगान। अब ये लगान क्यों याद आई मेरे को, इसलिए याद आई क्योंकि लगान वो मूवी है जिसको बहुत सारे मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट ने अपने केस स्टडी के रूप में पढ़ा है। और क्यों पढ़ा है, क्योंकि वो टीम वर्क पे आधारित है। एक टीम वर्क है, पूरी टीम भुवन खड़ी कर लेता है जिसमें हर तरह का कैरेक्टर है, और वो टीम अल्टीमेटली बहुत रिसोर्सफुल टीम से भी जीत जाती है। ऐसी टीम हमको खड़ी करना होगी वाटर कंजर्वेशन के लिए, पानी के काम के लिए। हमारे पास रिसोर्सेज बहुत ज्यादा नहीं है, देखिए चाहे भारत की बात करें चाहे पूरी दुनिया की बात करें, पृथ्वी इतनी बड़ी चीज है कि पृथ्वी के सामने हम कुछ भी नहीं है। पृथ्वी के रिसोर्सेज बहुत बड़े हैं, उसको हम चेंज नहीं कर सकते। हमारे मन में यह अहंकार कभी नहीं होना चाहिए कि हम पृथ्वी को ठीक कर सकते हैं, पृथ्वी अपने आप को ठीक कर लेगी। आप बस इतना करिए कि आप अपना रोल प्ले करिए, आप अपनी टीम बनाइए, हर तरह के लोगों के साथ काम करिए। सब तरह के लोग आपकी टीम में होना चाहिए, किसी एक फास्ट बॉलर से या किसी एक अच्छे बैट्समैन से, किसी एक अच्छे इंजीनियर से, किसी एक अच्छे जियोलॉजिस्ट से आपका काम नहीं चलेगा। टीम वर्क का मतलब यह है कि पानी का अगर आपको काम करना है तो आपको इंजीनियर, जियोलॉजिस्ट, सोशल साइंटिस्ट, केमिस्ट, वाटर क्वालिटी एक्सपर्ट्स, ज्योग्राफर्स, रिमोट सेंसिंग एप्लीकेशन, सारा कुछ चाहिए पानी के लिए आपको, अगर पानी मैनेज करना है तो। और सबसे बड़ी बात, कम्युनिटी आपके साथ में होना चाहिए। कम्युनिटी साथ में नहीं हुई तो आपका सारा पानी का काम बेकार हो जाएगा। तो ये खूबसूरती है इस फिल्म की, जो खुद अपने आप में ये फिल्म पानी के ऊपर ही थी लगभग, कि पानी की कमी की वजह से वो क्रिकेट मैच उन्हें खेलना पड़ता। आशुतोष द्वारिकर ने बहुत खूबसूरती से इसमें हमारे दो जो पैशन है, फिल्म और क्रिकेट, उनको बड़ी खूबसूरती से कंबाइन किया हमारी एक नीड के साथ में। दैट्स कंबाइनिंग योर पैशन विद द नीड। नीड इज वाटर, पैशन इज क्रिकेट एंड फिल्म। उनको कंबाइन करके बहुत खूबसूरत प्रोडक्ट बनाया जिसका नाम लगान है, और मुझे बड़ी अच्छी लगती है इसीलिए आपसे इस फिल्म के बारे में भी बात कर रहा हूँ। एक बहुत बढ़िया सा फोटोग्राफ मैंने खींचा था 6 फरवरी को, करीब करीब 12 साल पहले, 2008 का फोटो है ये। मेरे को फोटोग्राफी का बहुत शौक है और मेरे ड्राइवर को भी पता है कि मैं फोटोग्राफी बहुत करता हूँ। तो ये इस जगह से हम आगे निकल गए, मैंने ड्राइवर को बोला गाड़ी पीछे करो, सुबह करीब 10-11 बजे का टाइम था। ड्राइवर ने बोला कि सर आपको तो सनसेट और सनराइज की फोटो लेना होता है, अभी तो ना सनसेट हो रहा है ना सनराइज हो रहा है, आप कहाँ किसकी फोटो लेंगे। तो मैंने ये जो फोटो लिया है, इस फोटो की खासियत ये है कि ये जो जगह है यहाँ पे बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, और ये जगह एक्चुअली एक रिवर बेड है। क्रिकेट ग्राउंड इज ए रिवर बेड। This small river is a tributary of Narmada. नर्मदा जी बोलते हैं हमारे यहाँ, नदियों को बहुत आदर किया जाता है, गंगा जी, नर्मदा जी। तो ये नर्मदा जी की सहायक नदी, सहायक नदी आप सब समझते होंगे, वो छोटी छोटी नदियां जिनसे मिलके एक बड़ी नदी बनती है। तो गांव में क्रिकेट का पैशन है। लगान फिल्म में आपने देखा कि क्रिकेट हम कितने शिद्दत से खेलते हैं। गाँव में बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, उनको ग्राउंड शायद गाँव में है कि नहीं, पर इतना अच्छा ग्राउंड उनको गाँव में नहीं मिलता जो किसी सूखी नदी का तला होता है। अब सूखी नदी का तला अगर इस लायक हो गया है कि बच्चे उस पर क्रिकेट खेल रहे हैं, तो आप कल्पना कीजिए कि हमारे वाटर रिसोर्सेस की क्या हालत है। और ये वो सहायक नदी है जो 6 किलोमीटर के बाद में नर्मदा जी से मिलने वाली है। 6 किलोमीटर में ये कुछ पानी इकट्ठा नहीं कर पाएगी। नर्मदा जी को एक मेजर पानी का सोर्स इस नदी से है जो कि उनको अब नहीं मिलता है। नर्मदा जी खुद अपने स्रोत पे बह रही है। ऐसी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज है, बहुत सारी सहायक नदियां हैं जो सूखती जा रही है। और ये पूरे भारत की नहीं, पूरे दुनिया की कहानी बनने वाली है। पूरे भारत में तो हो ही रहा है ये कि हमारी नदियां सूख रही है, छोटी नदियां सूख रही है, फिर आगे जाके बड़ी नदियां भी सूखने लगेंगी। आप देखेंगे थोड़ा सा पानी यहाँ कहीं है जो कुछ दिख रहा है आपको, छोटा मोटा पानी भरा हुआ, लेकिन ये नदी का अंडर करंट है। तो नदी तो सूख गई है, बहुत सारी नदियां सूख रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा इसलिए हो रहा है कि अब अभी भी एक तिहाई जो हमारी वर्ल्ड पॉपुलेशन है उसको, दुनिया की जनसंख्या को, उचित पीने का पानी, शुद्ध पीने का पानी नहीं मिलता। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि अभी भी लाखों साल पहले
जितना पानी था पृथ्वी पे। पृथ्वी पे मानव कब आया था पता है आपको? पृथ्वी पे मानव की उत्पत्ति होमो सेपियंस के रूप में 26 लाख साल पहले हुई थी। 26 लाख साल पहले से आज तक जब हम 600 करोड़ हो गए हैं, तब तक 600 करोड़ तक भी हमारी पानी की उपलब्धता उतनी ही है। पृथ्वी पे पानी उतना ही है जितना उस एक आदमी के लिए था जब वो आया था पहली बार 26 लाख साल पहले, और आज सन 2020 में हम जब 600 करोड़ हो गए हैं तो भी हमारे पास पानी उतना ही है। 2000 साल पहले हमारी जो पॉपुलेशन थी वो आज की तुलना में 3% थी, हम उससे 300 गुना हो गए हैं 2000 साल में, लेकिन पानी हमारे पास उतना ही है। पानी हम बना नहीं सकते, आपने कोई फैक्ट्री नहीं देखी होगी जहां पानी बनता है। पानी का पैकिंग होता है, रीपैकिंग होता है, प्यूरिफिकेशन होता है, फिल्ट्रेशन होता है, ट्रीटमेंट होता है, सब कुछ होता है, बट यू कैन नॉट मैन्युफैक्चर वाटर। दोज हुआ स्टडीड केमिस्ट्री दे विल अंडरस्टैंड दिस। इट्स अ वेरी सिंपल थिंग, H2O, हाइड्रोजन के दो एटम, ऑक्सीजन का एक एटम मिला के बना लेंगे, बट उसमें जो एनर्जी लगती है ना वो जबरदस्त है, जबरदस्त एनर्जी लगती है। उतनी एनर्जी हमारे पास किसी के पास नहीं है, प्रकृति के पास थी, उसने एक बार बना के हमको दे दिया। तो हमारे पास आगे अब पानी मिलने वाला, जितना बन चुका है एक बार पृथ्वी पे उतना बन चुका है, अब आगे पानी बनना बहुत मुश्किल है। और यू कैन नॉट मैन्युफैक्चर वाटर। हमारे पास में पानी हम कितना यूज करते हैं रोज, देखिए बहुत जल्दी जल्दी हम देख लेते हैं कि हम पीने के लिए 4 लीटर, नहाने के लिए 30 लीटर, और क्लीनिंग के लिए 100 लीटर, पीने के लिए 5 कर लीजिए या 1 लीटर इधर उधर कर लीजिए, कुल मिला के करीब 135 लीटर पानी हम रोज उपयोग करते हैं। ये हम शहरी क्षेत्रों की बात कर रहे हैं। अब ये मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि हम ग्रामीण क्षेत्रों में कम पानी क्यों उपयोग करने देते हैं। उनको भी उतना ही हक है जितना हमको है जो शहरी क्षेत्र में रह रहे हैं, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों के लिए जो नॉर्म्स हैं वो अलग है। वो है 45 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन से लेकर 70 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन तक, लेकिन हमारे लिए 135 लीटर पानी उपलब्ध है जो लोग इंदौर में, भोपाल में, ग्वालियर में रहते हैं। तो आप बड़े सौभाग्यशाली हैं कि भारत सरकार आपको बड़ी उदारता से 135 लीटर पानी उपयोग करने की अनुमति देती है। आप में से कितने ही लोग हैं जो 135 की जगह 270 भी उपयोग करते होंगे, और कितने ही लोग हैं जिनको 135 की बजाय 35 लीटर भी उपलब्ध नहीं होगा भले आप शहर में। ये डिस्क्रिपेंसी है, ये हमारी विडंबना है, लेकिन हमको देखना होगा कि हम कैसे इसको बराबरी पे ला सकते हैं। और कहां कहां पे पानी उपयोग करते हैं, बहुत सारे लोग आपके यहाँ ग्वालियर से हैं, भोपाल से भी हैं, इंदौर से, हम लोग सब बेसिकली किसान हैं, हम लोग सब, इनफैक्ट वी आर ऑल, हम सब जब हमारे पूर्वज थे तो खेती ही करते थे और कुछ नहीं करते थे, लेकिन अब कृषि के रूप में हमारा व्यवसाय बहुत कम लोगों का बचा है। लेकिन फिर भी मैं आपको छोटी छोटी कुछ जानकारी देता हूँ कि पानी का उपयोग कृषि में कैसे करते हैं। पानी का उपयोग हम ऐसे करते हैं, बहुत कम लोगों को अंदाज होता है, बहुत कम लोगों को, यहाँ तक कि किसानों को भी अंदाज नहीं होता है कि 1 किलो गेहूं उगाने में कितना पानी लगता है, वाकई में नहीं होता है। उनसे जब पूछे हैं तो वो कोई 5 लीटर, कोई 10 लीटर, कोई 100 लीटर तक जाते हैं ज्यादा से ज्यादा, लेकिन एक्चुअली असल में 1 किलो गेहूं उगाने में 900 लीटर पानी लगता है। उसी तरह से 1 किलो सब्जियां अगर आप उगाते हैं तो 500 लीटर पानी लगता है, और 1 किलो चावल उगाने में तो बहुत ही ज्यादा करीब 2000 लीटर पानी लगता है। ये आंकड़े जो है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट के हैं, IARI के, और उन्होंने ये आंकड़े कैलकुलेट किए हैं और उन्होंने ये दिए हैं। इसका मतलब आपको बताने का सिर्फ यह है कि आपको पता हो कि आप जब खाना खाते हैं तो वर्चुअली कितना पानी इंटेक करते हैं, वर्चुअल ट्रांसफर की बात है। जो गेहूं सीहोर में उगा है और वो भोपाल तक आपके पास है, सीहोर का गेहूं आज सिर्फ सीहोर का नहीं रहा, सीहोर का गेहूं वर्ल्ड फेमस है, पूरे दुनिया में प्रसिद्ध है। सीहोर में जो गेहूं उगा है वो अगर मेरे पास इंदौर में आया है या आपके पास भोपाल में आया है, और 1 किलो गेहूं अगर आप यूज करते हैं, तो आप उस सीहोर जिले को धन्यवाद दीजिए, क्योंकि सीहोर जिले ने आपके लिए 900 लीटर पानी लगा के 1 किलो गेहूं दिया है, या सीहोर के किसी गांव ने दिया है। या आप अगर धान खा रहे हैं और देहरादून से आया है या पश्चिम बंगाल से आया है, तो देहरादून के किसी किसान ने 2000 लीटर लगा के आपको 1 किलो धान दिया है, या देहरादून या पश्चिम बंगाल के किसी किसान ने या बिहार के किसी किसान ने आपको 2000 लीटर पानी लगाया है अपना, तब जाके आपको 1 किलो चावल मिल रहा है। तो ये चीजें हमको ध्यान रखनी है कि व्हाट इज वर्चुअल ट्रांसफर। बहुत सारे लोग जब हम कॉलेज में प्रेजेंटेशन करते हैं 1-to-1 तो बड़े खुश होते हैं कि देखो हम तो नॉन वेजिटेरियन फूड वाले हैं, नथिंग अगेंस्ट बीइंग नॉन वेजिटेरियन, लेकिन उनको उस समय ये लगने लगता है प्रेजेंटेशन के समय कि भाई वेजिटेरियन लोग इतना पानी बिगाड़ते हैं, नॉन वेजिटेरियन में तो ज्यादा पानी लगता नहीं होगा। ये गलत फहमी है, मैं वेजिटेरियन नॉन वेजिटेरियन दोनों लोगों से कुछ नहीं कह रहा हूँ कि आप अपनी फूड हैबिट्स चेंज करिए या मत करिए, लेकिन मैं आपको बता दूं कि 1 किलो चिकन के लिए आपको लगता है 3500 लीटर पानी,
और एक किलो मीट के लिए आपको लगता है 10,000 लीटर पानी। ये पानी वो है जो उस बेचारे जानवर को, आई एम सॉरी टू से, बट जो स्लॉटर हाउस में जाता है तो उसको उसके पहले उसके लालन पालन पे और उसको खिलाने पिलाने में जो पानी खर्च होता है टोटल, ये उसका सम टोटल। मतलब ये हुआ कि अगर आप अभी थोड़ी देर बाद खाना खाएंगे, अभी लंच टाइम नहीं हुआ है, तो अगर आप नॉन वेजिटेरियन या वेजिटेरियन है तो उसके अकॉर्डिंगली आप जो वर्चुअल वाटर इंटेक करेंगे वो इस तरह से होगा। अगर आप वेजिटेरियन है तो आप एक बार के खाने में 350 लीटर वर्चुअल वाटर इंटेक करेंगे। अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो आप एक बार के खाने में 1,350 लीटर 1,350 लीटर पानी वर्चुअली इंटेक करेंगे। डायरेक्टली नहीं पियेंगे आप 1,000 लीटर पानी, लेकिन आपके खाने के माध्यम से आप 1,350 या 350 जो कहीं और खर्च हुआ है दुनिया में आपके लिए, आपको पता भी नहीं है। आप जो ब्रेड खा रहे हैं, आप जो समोसा खा रहे हैं, आप जो जलेबी खा रहे हैं, उसमें कितना पानी लगा है, किस देश का लगा है और किस क्षेत्र का लगा है वो आपको नहीं पता होगा, लेकिन वो पानी कहीं ना कहीं लगा है आपकी सुविधा के लिए। अगर आप वेजिटेरियन है तो लगभग 700 लीटर पानी आप वर्चुअली इंटेक करते हैं, नॉन वेजिटेरियन है तो 2700 लीटर। कोई कंपेरिजन नहीं है, न मैं कह रहा हूं कि आपको अपनी कोई फूड हैबिट चेंज करनी है, नहीं मैं नहीं कह रहा हूं, ये आपके अपनी परिस्थिति के ऊपर है। लेकिन आप ये देखिए कि जब कभी पानी की कमी हो, जब कभी आपके सामने चॉइस हो, जब कभी आपके सामने उपलब्धता हो, तो आपको कौन सा खाना खाना चाहिए, कब आपको पानी की कमी फेस करना पड़ेगी, तब आपको कैसे अपनी लाइफ शिफ्ट करना पड़ेगी, उसके बारे में आपको सोचना पड़ेगा। कि अगर आप वर्चुअल वाटर इंटेक के बारे में सोचेंगे तो नॉन वेजिटेरियन फूड और वेजिटेरियन फूड में 2000 लीटर प्रति व्यक्ति प्रतिदिन का फर्क है। एनीवे, और चीजें भी हैं जिन पे पानी लगता है, और ये सॉफ्ट ड्रिंक है, मैंने दोनों सॉफ्ट ड्रिंक की बॉटल्स पे से लेबल हटा दिया है, आई डोंट वांट टू गेट इनटू एनी कंट्रोवर्सी। सो सॉफ्ट ड्रिंक में भी पानी लगता है, सॉफ्ट ड्रिंक बहुत कम लोग पीते हैं आजकल, लेकिन जो दूसरी एयरेटेड ड्रिंक्स है वो तो पीते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक ना हो तो दूसरी जो हमारी स्वीट ड्रिंक्स है वो हम पीते हैं कई बार। तो 1 लीटर सॉफ्ट ड्रिंक में या एयरेटेड ड्रिंक में 4 लीटर पानी लगता है, ज्यादा नहीं है, नॉट मच। जो 1,000 लीटर 2,000 लीटर की बात हो रही थी उससे तो 4 लीटर कम ही है। तो 1 लीटर सॉफ्ट ड्रिंक में 4 लीटर पानी लगता है, बहुत ज्यादा नहीं लगता। लेकिन अगर हम उसको पूरे को कैलकुलेट करें तो एक सिंगल प्लांट ये एरेटेड वाटर बनाने वाला करीब करीब 15,000 किलोलीटर, 1 किलोलीटर है ना 1,000, तो 15,000 के आगे 1,000 और लगा दीजिए, 15,000 लीटर पानी उपयोग करता है एक सिंगल प्लांट। 3,000 रुपए वो बड़े जनरसली वाटर सेस्टेक्स भी देते हैं एक महीने का, और जो रेवेन्यू वो कमाते हैं इससे वो है 7,500 करोड़। आई एम नॉट अगेंस्ट अर्निंग, आप अर्न करिए, पैसे कमाइए, सब करिए, ठीक है, मैं किसी को नहीं बोल रहा हूँ, आपका हक है पैसे कमाना, हम स्वतंत्र भारत में रहते हैं। लेकिन जब भी कभी आप किसी डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी में होंगे, एज ए स्टूडेंट, आप अभी स्टूडेंट हैं, आप हो सकता है IPS बने, आप IAS ऑफिसर बने, आप रेवेन्यू ऑफिसर बने, आप फूड टेक्नोलॉजिस्ट बने, जो भी बने, जब आप किसी रिस्पॉन्सिबल पोजीशन में हो डिसीजन मेकिंग में, तब इस डेटा को याद रखिएगा कि हमको हमारी प्रायोरिटीज कैसे ठीक करनी है। इस अकेली एक कंपनी के 25 प्लांट हैं इंडिया में, और जो टोटल पानी वो उपयोग करते हैं पूरे साल में भारत का, वो है 450 करोड़ लीटर पानी, 450 करोड़ लीटर वाटर, विच इज सफिशियंट टू प्रोवाइड ड्रिंकिंग वाटर टू 15,000 स्कूल्स। आपकी प्रायोरिटी क्या है, हमारी प्राथमिकता क्या है, हमारी प्राथमिकता स्कूल्स है या ये, हमको सोचना पड़ेगा। जब कभी पानी की कमी होगी तब हमको कहाँ से शुरुआत करनी है बचत की, वो हमको सोचना पड़ेगा, हमारी प्रायोरिटीज। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि आप सॉफ्ट ड्रिंक नहीं, सॉफ्ट ड्रिंक बिल्कुल पीजिए, बिल्कुल ठीक है, लेकिन पहले इन 15,000 स्कूलों को पानी मिल गया है क्या? अगर मिल गया है, अगर आपका जवाब हाँ में है, तो फिर आप अधिकारी हैं, मैं अधिकारी हूँ पानी पीने का सॉफ्ट ड्रिंक। लेकिन नहीं अगर मिला है, तो जब तक इन 15,000 स्कूलों को पानी नहीं मिल जाता है, तो तब तक हमको सोचना चाहिए कि हमारी नीतियां किस दिशा में है। यू विल ऑल बी पॉलिसी मेकर्स, यू आर ऑल यंग बॉयज एंड गर्ल्स हु आर गोइंग टू टेक द कमांड ऑफ इंडिया इन योर हैंड्स बेयरली 5 or 10 years फ्रॉम नाउ, तो आपको सोचना चाहिए, यू आर गोइंग टू बी द पॉलिसी। हाँ, एक और चीज, जो एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री की कंपेरिजन हम कर रहे थे, उसमें बहुत सही कंपेरिजन ये है कि जितनी डेवलप्ड कंट्रीज हैं यूरोप की और नॉर्दर्न अमेरिका की, वहां पे एग्रीकल्चर पे बहुत कम पानी खर्च होता है, इंडस्ट्री में ज्यादा खर्च होता है, डोमेस्टिक में थोड़ा कम होता है। हमारे यहाँ तो बिल्कुल ही उल्टा है, ये एशिया है, साउथ एशिया, जिसमें इंडिया भी है इनफैक्ट, और इंडिया के भी हर स्थिति कोई बहुत अलग नहीं है, हमारे यहाँ पे सबसे ज्यादा पानी एग्रीकल्चर में खर्च होता है 90%, केवल 3% इंडस्ट्रीज खर्च करती हैं, जिसकी मैं अभी इतनी थोड़ी देर पहले बुराई कर रहा था, लेकिन वो 3% खर्च करती हैं,
90% पानी हमारा एग्रीकल्चर में खर्च होता है अभी भी, और 7% ड्रिंकिंग वाटर में खर्च होता है। तो अगर आपको पीने के पानी की कमी है ड्रिंकिंग वाटर की, तो क्या करेंगे आप? ये जो 7% है इसको आपको अगर बढ़ा के 15% करना है, डबल करना है पानी, पीने के पानी की कमी है अगर गांव में या शहर में, तो इसको 15% करना है, कुछ नहीं करना है आपको, इसको आप इसको 82 कर दीजिए, 8% यहां कम करिए, 7% में मिला दीजिए, आपका पानी डबल हो गया। तो सिंपल है, आपको सोचना है कि पानी, आप पानी की बचत की शुरुआत कहां से करनी है। पानी की बचत की शुरुआत भारत सरकार को, मैं खुद भारत सरकार का पार्ट रहा हूं कुछ समय, इसलिए मुझे पता है, भारत सरकार को पानी की बचत की शुरुआत, या हमारे देश को पानी की बचत की शुरुआत, हमारे नागरिकों को, समाज को पानी की बचत की शुरुआत एग्रीकल्चर से करना होगी। एग्रीकल्चर में हम पानी का कंजम्पशन घटाएंगे तब हमारी ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबिलिटी बढ़ेगी। तो ये हमको सोचना होगा कि हमारी पानी की बचत कहाँ शुरू कहाँ होनी चाहिए। अभी भी करीब करीब 100 करोड़ लोग हैं दुनिया में जिनको सेफ ड्रिंकिंग वाटर नहीं मिलता, और 260 करोड़ लोग हैं जिनको बेसिक सैनिटेशन नहीं है। हम कोरोना की बात करते हैं, कोविड की बात करते हैं, दिन में 10 बार हाथ धोना है हमको, 10 times, यहाँ पे लोगों को एक बार हाथ धोने के लिए पानी नहीं है। कैसे बचेंगे कोरोना से, कैसे बचेंगे आगे आने वाली बीमारियों से? बेसिक सैनिटेशन हमारे पास में होना चाहिए। और मैं आपको बता दूं कि पूरे भारत में एक कैलकुलेशन है, पूरे भारत में, कि अगर हमको कोरोना से लड़ना है और दिन में 10 बार हाथ धोना पड़े हर आदमी को हमारे यहाँ पे, तो हमको कितना ज्यादा पानी चाहिएगा पता है आपको? हमको 1300 करोड़ लीटर पानी और चाहिए। तो ये हमको कैलकुलेशन होना चाहिए हमारे पास, कि हमको हमारी आगे आने वाली जरूरतों के हिसाब से भी पानी हमारे पास रहे। किसी को नहीं पता था नवंबर तक, नवंबर 2019 में, कि मार्च 2020 में हमको 1300 करोड़ लीटर पानी और चाहिए, नहीं पता था, लेकिन अचानक से आया। तो हमको ये पता होना चाहिए कि हमको पानी आगे के लिए भी चाहिए। 34 लाख लोग हर साल दूषित पानी पीने से मर जाते हैं, जिसमें 18 लाख लोग बच्चे वो होते हैं जो 5 साल से कम के होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अगले 24 साल में 4000 बच्चे मर जाने वाले हैं दूषित पानी पीने से। ये बात मुझे बहुत खलती है, बहुत दुख देती है। 4000 बच्चों का मतलब पता है आपको, एक दिन में 4000 डेथ। अभी कोरोना से पूरे भारत में इतने दिन में कितनी डेथ हुई है? जिनकी हुई है ठीक है, हम उनसे सिंपैथी रखते हैं, कोरोना से भी डर ठीक है, लेकिन यहाँ एक दिन में 4000 बच्चे मर जाते हैं। 4000 बच्चों का मतलब पता है आपको, जो बहुत बड़ी एयरक्राफ्ट होती है, सबसे बड़ा जो बिजनेस लाइनर है, अभी थोड़े दिन पहले मैं सिंगापुर गया था उससे फरवरी या जनवरी में, उसमें एक फ्लाइट में 500 लोग आते हैं। अगर ऐसे 500 लोगों वाला 8 प्लेन रोज गिरता रहे पृथ्वी पे, तब जाके 4000 लोग होते हैं। सच बिग फ्लाइट्स, 8 every day फॉलिंग ऑन द अर्थ, कितनी बड़ी न्यूज बनेगी एवरी डे। लेकिन यहाँ पे ये 4000 बच्चे कुछ अननोन जगहों पे, अफ्रीका में या साउथ एशिया में, हमारे अपने भारत में कहीं पे मर जाते हैं, और कोई इनकी न्यूज सिर्फ वर्ल्ड वाटर डे के दिन बनती है या वर्ल्ड एनवायरमेंट डे के दिन बनती है। कोरोना की तो खैर रोज बन रही है, क्योंकि वो हम सबको अफेक्ट करने वाला है, लेकिन ये जो है ये सबको नहीं अफेक्ट करता। तो 4000 बच्चे रोज मर जाते हैं, हमको इसके बारे में सोचना पड़ेगा। 2025 में वर्ल्ड का पिक्चर कैसा होगा, ये हमने 2005 में बनाया था। सिर्फ इसलिए आपको बता रहा हूँ कि 2005 से 2020 में 15 साल में कुछ खास बदला नहीं है इसमें। 2025 में वर्ल्ड का पिक्चर ऐसा है कि ये जो नीली एरिया दिख रही है यहाँ पे बहुत पानी होगा, जो ऑरेंज या जो डार्क ब्राउन दिख रहा है यहाँ पे कुछ कम पानी होगा, और जो लाल एरिया है इसमें बिल्कुल पानी नहीं होगा। इसमें अलग अलग तरह की स्कर्सिटी है। जो ब्राउन है वहां पे इकोनॉमिक स्कर्सिटी है पानी की, अफ्रीका में या साउथ अमेरिका में, लेकिन जो लाल है वह फिजिकल स्कर्सिटी है। इकोनॉमिक स्कर्सिटी और फिजिकल स्कर्सिटी में फर्क यह है कि इकोनॉमिक स्कर्सिटी वो होती है जब आपके पास किसी एक यूज के लिए पानी है लेकिन दूसरे यूज के लिए नहीं। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास एग्रीकल्चर के लिए, इंडस्ट्री के लिए पानी नहीं है, इंडस्ट्री के लिए, लेकिन एग्रीकल्चर के लिए थोड़ा बहुत है। आपके पास इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर दोनों के लिए पानी नहीं है लेकिन ड्रिंकिंग के लिए थोड़ा बहुत है, वो इकोनॉमिक स्कर्सिटी ऑफ वाटर है। और ये फिजिकल स्कर्सिटी ऑफ वाटर है जब आपके पास में किसी भी एक्टिविटी के लिए पानी नहीं है। और ये इंडिया है, ये चाइना है, ये पाकिस्तान है। इंडिया, चाइना, पाकिस्तान, साउथ अफ्रीका के टिप, ये सब सबसे ज्यादा अफेक्टेड एरियाज में आने वाले हैं आगे चलकर।
पानी की कमी से, और 2025 में ही, बहुत ज्यादा दूर नहीं है। हम ऑलरेडी इकोनॉमिक स्कर्सिटी में है। इकोनॉमिक स्कर्सिटी में आपको बताया कि एक यूज से दूसरे यूज के बीच में अंतर। हमारे पास आज बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे हमारे पास एग्रीकल्चर के लिए पानी नहीं है। इंडस्ट्री अपना जो डैम बनाती है उससे हम एग्रीकल्चर को पानी देने लगते हैं, ऐसा हो रहा है। इसका मतलब हम इकोनॉमिक स्कर्सिटी में तो आ चुके हैं, और फिजिकल स्कर्सिटी में ना आए इसके लिए आपको, हमको सबको तैयारी करनी है। इसीलिए हम वर्ल्ड एनवायरमेंट डे पे पानी की बात कर रहे हैं, वाटर फॉर एनवायरमेंट। ओके, एक कंपैरिजन है, वाटर स्केयर्स कंट्रीज, वाटर स्ट्रेस कंट्रीज, वाटर अबंडेंट। अबंडेंट यानी बहुत ज्यादा, स्ट्रेस यानी थोड़ी सी तकलीफ, और स्केयर्स यानी बिल्कुल नहीं। 1000 मीटर के ऊपर मतलब हुआ 10 लाख लीटर, तो 10 लाख लीटर और 15 लाख लीटर के बीच में, और 15 लाख लीटर से ज्यादा प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष जो उपलब्धता है, जो प्रकृति हमको दे रही है, उस आधार पे हमने पूरी दुनिया के देशों को 3 कैटेगरीज में बांट रखा। आपको जान के आश्चर्य होगा कि भारत जो है वो वाटर अबंडेंट कंट्रीज में आता है। 15 लाख लीटर प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष से ज्यादा हमारी उपलब्धता है। वितरण बराबर नहीं है, सबको बराबर पानी नहीं मिलता। तो जिसको नहीं मिलता है वो, उसको लगता है कि हमको पानी की कमी है। जिसके पास बहुत है उसको लगता है कि हमारे पास बहुत पानी है। तो हमको प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष जो पानी उपलब्ध है प्रकृति से, जो बारिश होती है, और ये बारिश होती है भारत में, ये अरुणाचल प्रदेश से लेकर राजस्थान तक उसका एवरेज आउट किया जाता है, या जम्मू कश्मीर से लेकर केरला तक उसको एवरेज आउट किया जाता है, और वह एवरेज आउट है कि हमारे पास 15 लाख लीटर से ज्यादा पानी। इंडिया, इंग्लैंड, इसराइल की 3 कंपैरिजन है, और ये इसलिए है ताकि हम बता दें कि इंग्लैंड जैसा जो डेवलप्ड कंट्री है वहां पे भी 17 लाख लीटर से ज्यादा पानी नहीं है उनके पास, लेकिन हमारे पास 18 लाख लीटर पानी है। फिर भी हम उनसे थोड़ा पीछे है, ज्यादा तो नहीं, थोड़ा ही पीछे है। लेकिन इसराइल जो 461 मीटर क्यूब, सिर्फ 4 लाख लीटर पानी प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष उपलब्ध है, जिसको वो मल्टीपल टाइम यूज करते हैं, रीयूज पानी का बहुत करते हैं, एग्रीकल्चर अच्छे से करते हैं, और इसलिए जो है वो हमसे पानी के यूज में बहुत आगे है। हम देखते हैं कि एक मिनट, हम देखते हैं कि पर कैपिटा वाटर अवेलेबिलिटी जो इंडिया में है वो कैसे कैसे डिक्रीज हो रही है। 2050 में हम 10 लाख से थोड़ा सा ऊपर रह जाएंगे, 2025 में हम 1200 से 1400 के बीच में रह जाएंगे, 1800 हम थे 2001 में, जो पिछली स्लाइड में डेटा था वो 2001 का था डेटा, 18 लाख लीटर का। अभी हम 2020 के आसपास हैं, तो हमारे पास में थोड़ा सा ज्यादा पानी होगा, लगभग 14 लाख लीटर पानी हमारे पास प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष है। 2050 में जाके वो हम करीब करीब 10 लाख लीटर के नीचे आ जाए। ओके, बहुत चर्चा चली थी जीरो डे की, कि साहब 200 शहर है जिसमें पानी खत्म होने वाला है। कैपटाउन की बड़ी चिंता थी हमको, कैपटाउन हमारी क्रिकेट टीम गई हुई थी, तो कैपटाउन में पानी खत्म हो गया। मैंने जिस दिन सुना कैपटाउन में पानी खत्म हो गया, किसी पत्रकार मित्र ने मुझसे पूछा कि सर कैपटाउन में पानी खत्म हो गया, इसमें आपकी क्या प्रतिक्रिया है। मैंने कहा भाई साहब आपको पता है कि बड़वानी में भी पानी खत्म हो गया है। वो हंसने लगा। मैंने कहा हंसी की बात नहीं है, एक्चुअली बड़वानी में, एक्चुअली खरगोन में, एक्चुअली खंडवा में, एक्चुअली बहुत सारे हमारे पश्चिमी मध्य प्रदेश के शहरों में, राजस्थान का नहीं बोल रहा मैं, राजस्थान में पानी बहुत अच्छे से मैनेज कर रहे हैं वो लोग, बहुत अच्छे कर लेते हैं, पश्चिमी मध्य प्रदेश के लोग, हम लोग जो है सबसे ज्यादा लापरवाह है पानी के बारे में, क्योंकि हमारे यहाँ पग पग रोटी डग डग नीर था, कदम कदम पे पानी था, तो हम बहुत लापरवाह। हमारे यहाँ के शहरों में पानी खत्म होने लग गया है, हमको उसकी चिंता करनी चाहिए। लेकिन हम बहुत फैशनेबल लोग हैं, हम बात करते हैं कैपटाउन की, जब तक कैपटाउन की बात नहीं करेंगे हम फैशनेबल एनवायरमेंटलिस्ट नहीं हो सकते ना। हम अपने बैकयार्ड की बात करेंगे अगर, कि भाई डकाचिया में पानी खत्म हो गया, या सूखी सिवनिया, नाम से ही सूखी सिवनिया है कर, लेकिन या किसी और गांव में, नीलबड़ में, रातीबड़ में पानी खत्म हो गया, तो हमको कोई ज्यादा महत्व नहीं देने वाला है, क्योंकि हम लोकल बात कर रहे हैं, हम कैपटाउन की बात कर रहे हैं। हम इस्तंबुल की बात करें तो हमको लोग समझते हैं कि वाइडली ट्रेवल्ड है, बाहर की बात करता है। खैर, हम अब अपना नजरिया बदलना पड़ेगा, हमको नजरिया आसपास का रखना पड़ेगा। मेरे टॉक के पहले सत्यनारायण साहब ने एक इंट्रोडक्शन में कहा था कि थिंक ग्लोबल एक्ट लोकल, ऑब्वियसली थिंक ग्लोबल एंड एक्ट लोकल, दैट इज व्हाट वी नीड टू डू। हमको लोकली कुछ एक्ट करना पड़ेगा। जब ये स्लाइड मैंने किसी एक कॉलेज में पिछले साल बताई थी, तो लोग, एक स्टूडेंट ने हाथ खड़ा किया, बोले सर बेंगलुरु में पानी खत्म हो गया, कोई बात नहीं। मैंने कहा क्यों, बोले सर कराची में भी खत्म हो गया। तो ये खैर मजाक की बात थी, वो मजाक में ही खत्म हो गई, लेकिन कराची में भी पानी खत्म हो रहा है, बेंगलुरु में भी हो रहा है, बीजिंग में भी हो रहा है।
हमको लड़ने की स्ट्रेटेजी हमारी सबकी अलग अलग है। बीजिंग की स्ट्रेटेजी कुछ अलग होगी, कराची में क्या स्ट्रेटेजी मुझे पता नहीं, लेकिन बेंगलुरु के लिए स्ट्रेटेजी हमको आपको बनानी पड़ेगी, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग बेंगलुरु जाने वाले हो नौकरी करने के लिए। तो थर्ड वर्ल्ड वॉर ओवर वाटर बहुत सारे लोग बोलते हैं, थर्ड वर्ल्ड वॉर पानी के लिए होगा। ये बहुत पुरानी न्यूज है बीबीसी की, जिसमें श्रीलंका में पानी पे काम करने वाले लोगों को मार डाला गया था, बहुत पुरानी न्यूज है ये। अभी लेटेस्ट जो फाइट्स चल रही है आईएसएस की, इराक सीरिया, सीरिया टर्की, टर्की इराक, इनके बीच में दो रिवर्स हैं, यूफ्रेटस और टिग्रिस, इन पे कब्जे के लिए सारी लड़ाइयां होती रहती हैं पानी के लिए। तो जब तक कि सीरिया, इराक, इतनी सारी जगहों पे पानी की लड़ाई चल रही है सिर्फ पानी के लिए, आईसिस के पास जितने पेट्रोलियम इंस्टॉलेशन थे उससे ज्यादा तो उनके पास वाटर इंस्टॉलेशन थे, पानी पे ज्यादा कब्जा था उनका पेट्रोलियम से ज्यादा, तो उनको पता था कि पानी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब तो आईसिस खत्म है करीब करीब, लेकिन फिर भी जो मेजर लड़ाई उस समय भी होती थी वो पेट्रोलियम से ज्यादा पानी के लिए होती थी, और टिग्रिस और यूफ्रेटस दो रिवर्स थी जिनपे हॉटस्पॉट्स थे पानी के फाइट के लिए। पैलेस्टाइन इजराइल कॉन्फ्लिक्ट है, बहुत सालों से मैं इस पे बोलता आ रहा हूँ कि पैलेस्टाइन इजराइल कॉन्फ्लिक्ट, आप थोड़ा हिस्ट्री और ज्योग्राफी पढ़िए अपनी, जो लोग जो बच्चे सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं या नहीं भी कर रहे हैं तो भी ज्योग्राफी हिस्ट्री पढ़ने में कुछ बिगड़ने वाला नहीं है, आप जरूर पढ़िएगा। जो पैलेस्टाइन इजराइल कॉन्फ्लिक्ट है उसको धर्म का नाम दिया गया है, लेकिन असल में वो लड़ाई पानी की। गोलान हाइट्स जिसपे कब्जा किया हुआ इसराइल ने, वो पानी का मेजर सोर्स है इसराइल के लिए, 40% पानी इसराइल का गोलान हाइट्स से आता है और वो धर्म के नाम पे कब्जा किया हुआ है। खैर ये सब इंटरनेशनल स्ट्रेटेजीज है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स है जो पानी से ड्रिवन हो रही है। आप समझिए पानी का इंपॉर्टेंस कितना ज्यादा है। फाइट टू गेन कंट्रोल में आईसिस की बात कर रहा था, सीरियन ट्रूप्स टेक कंट्रोल ऑफ वाटर फैसिलिटी फ्रॉम रिवर, तो सीरिया ने सबसे पहले जो कब्जा किया था पानी को वापस लिया था अपने पास आईसिस से। ओके, ये आईसिस और सीरिया के लड़ाके हैं जो पानी के लिए कितना खुश हो रहे हैं जब उनकी जब पानी भी उन्होंने कंट्रोल कर लिया। ये रिजल्ट है हमारी पानी के लिए, जो हमारी प्यास नहीं है ये पानी के लिए हमारी भूख है, पावर के लिए भूख है, वाटर इज पावर बेसिकली। तो ये खुशी देखिए आप, जब पानी का कंट्रोल वापस मिला सीरिया को तो कितना अच्छा लगा। बहुत साल पहले किसी ने एक कविता लिखी थी, वाटर वाटर एवरीवेयर बट नॉट ए ड्रॉप टू ड्रिंक, जिनको याद होगा किसी को तो मैं उनको बधाई देना चाहता हूँ कि आपको याद है, वो कविता लिखी थी सैमुअल टेलर कॉलरिज ने 1795 में, राइम ऑफ द एंशिएंट मैरिनर। और वो क्यों लिखा था, क्योंकि वो उस समय जब वो समुद्र में यात्रा कर रहे थे तो उनके पास में डिसैलिनेशन प्लांट नहीं होता था, समुद्र में सब तरफ खारा पानी था, जहाज में मीठा पानी खत्म हो गया था, तो वो देखते थे समुद्र को कि सब तरफ मेरे पानी पानी है लेकिन पीने के लिए मेरे पास बिल्कुल पानी नहीं है। तो वो उन्होंने इतनी सुंदर कविता उस समय रची 1795, यानी आज से 225 साल पहले भी पानी की दिक्कत उनको आ गई थी जब वो यात्रा कर रहे थे। तो पानी की जो प्रॉब्लम है वो आपको कहीं भी आ सकती है और उसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए। और हाँ, उसके लिए क्या क्यों लिखा था उन्होंने, क्योंकि जो हमारी पूरी पृथ्वी पे पानी, हम बोलते हैं 73% ऑफ द सर्फेस इज कवर्ड विद वाटर, लेकिन व्हाट काइंड ऑफ वाटर, वाटर इज सेलाइन, जो हमारा समुद्री पानी है वो खारा है, और वो समुद्री पानी हमारा 97.5% है, 2.5% पानी सिर्फ मीठा है, और उस 2.5% का फिर ब्रेकअप, 2.5% का ब्रेकअप आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि हमारे लिए ग्राउंड वाटर, जो जमीन के नीचे का पानी है, जो वो सचिन गा रहे थे ना, अंबर से बरसे जमीन से मिले, जमीन से मिलने वाला जो पानी है वो कितना महत्वपूर्ण है। वो इसलिए महत्वपूर्ण है कि यहाँ 30% पानी जो है वो ग्राउंड वाटर है 2.5 का, और ये 70% पानी ये ग्लेशियर में लॉक्ड अप है, ग्लेशियर से तो पानी आप ला नहीं सकते। तो ग्राउंड वाटर जो आपको जमीन के नीचे, आपके घर के नीचे, फैक्ट्री के नीचे या खेत के नीचे है, वो आपको सबसे ज्यादा फ्रेश वाटर, जो अवेलेबल फ्रेश वाटर है वो है, बाकी तो ये ग्लेशियर में 69। और ये जो काली लाइन आप पूछेंगे ये क्या है, ये काली लाइन वो है जिसके लिए सारा झगड़ा होता रहता है, टिग्रिस, यूफ्रेटस, गंगा, यमुना, अमेजन, नाइल, सब रिवर्स जो हैं उनका पानी इतना सा है, बिल्कुल सा उनका पानी है ये 8.9%, दैट्स इट, 0.9% ऑफ 2.5%, नॉट 0.9% भी सिर्फ पूरे का नहीं, 2.5% का 0.9%, यानी बहुत कम पानी है जो नदियों में हमको दिखता है, जो विजिबल वाटर है। ज्यादा पानी हमारे लिए ग्राउंड वाटर है और वही इंपॉर्टेंट है, हमको समझना पड़ेगा ग्राउंड वाटर कैसे बनता है। ग्राउंड वाटर फ्रैक्चर्स में और पोरस स्ट्रेटा में भर जाता है। जो सिविल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा टॉपिक है ये, उनको पढ़ना चाहिए। और मुझे पता है सिविल इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट्स हैं वो जियोलॉजी को सीरियसली नहीं लेते, लेकिन लेना चाहिए, जियोलॉजी इज अ वेरी गुड सब्जेक्ट, आपको ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज के बारे में पढ़ने को और समझने को मिलेगा।
रिवाइसेस हैं, फ्रैक्चर्स हैं, जो पोरोसिटी है इसमें पानी भरा होता है उसको हम ग्राउंड वाटर कहते हैं। और मोटरसाइकिल होता है जिसमें पानी मूव करता है हमारी प्लेनेट। ये मोटरसाइकिल आप सबने जो आज की जनरेशन में है, आपने अपनी क्लास सिक्स या सेवन में या फिफ्थ में पढ़ लिया होगा, अवेयरनेस बहुत बढ़ गई है। और हमारे यहाँ पे जब हम छोटे थे तब हमारी जनरेशन में, आपको विश्वास नहीं होगा, मैंने ये मोटरसाइकिल पढ़ी थी जब मैं पीजी में गया पोस्ट ग्रेजुएशन। तो ये फर्क है। और मोटरसाइकिल बहुत सिंपल है, हमारी समुद्र से पानी उड़ता है, भाप बन के ऊपर जाता है और नदी से, नदी नालों के रूप में और सबके रूप में हमारे पास वापस आता है, और कुछ हिस्सा उसका ग्राउंड वाटर में चला जाता है। ये एक बड़ा सिस्टम है नेचर का, जो कि इतना ज्यादा हीटिंग प्रोवाइड करती है सिर्फ सी वाटर को, जो एवेपोरेट करती है, फिर कंडेंसेशन करती है, और सब आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट करती है। नेचर प्रोवाइडिंग यू वाटर फ्री ऑफ कॉस्ट। ओके, बट ये क्या हमेशा ऐसे ही रहने वाला है? ये मोटरसाइकिल जो है उसमें बहुत सारे चेंजेस हो रहे हैं। रेट ऑफ ट्रांसफर ऑफ वाटर, टेम्परेचर चेंज हो रहा है, पीरियड ऑफ ट्रांसफर, द ड्यूरेशन, दैट इज ऑल्सो चेंजिंग, दैट इज ऑल बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज। ये हमेशा ऐसा नहीं रहने वाला है, ये आपको समझना पड़ेगा। रेट ऑफ ट्रांसफर यानी जितना पानी हमको बारिश के रूप में मिलता है वो कम ज्यादा हो रहा है, टेम्परेचर हमारा बदल रहा है, ड्यूरेशन हमारा बदल रहा है, बहुत सारे तरीकों से बदल रहा है। ये एक मूवी है आइस एज, उसका सीन है। मूवीज पे मैं बार बार आ जाता हूँ, पता नहीं क्यों, मूवीज अच्छी लगती हैं, बच्चों की मूवी है, बड़े भी देखते हैं, जियोलॉजिस्ट को तो खासतौर पर देखना चाहिए आइस एज। इसमें कैरेक्टर है सिड जो बोल रहा है कि हाउ कैन यू से विद सर्टेनिटी क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जबकि वो खुद थोड़े दिन बाद उसका शिकार हो गया, लेकिन ये क्लाइमेट चेंज हो गया। और एविडेंस क्या है क्लाइमेट चेंज का? एविडेंस ये है कि जो कल या परसों ही हमारे को जो तूफान हिट किया निसर्ग, वो उसका बड़ा एविडेंस है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। ये जो अरब सागर में तूफान उठते हैं ना, ये सारे के सारे नॉर्थवर्ड्स ऊपर जाके या वेस्टवर्ड्स जाके, ईस्टवर्ड जाके, और ओमान, गुजरात होते हुए ओमान या पाकिस्तान की तरफ जाते हैं नॉर्मली। लेकिन इस बार क्या हुआ, इस बार ये हुआ कि हमारी जो मेनलैंड इंडिया थी, जो हमारा मुख्य भाग है भारत का, उसका टेम्परेचर बहुत ज्यादा था, ओमान से भी ज्यादा था। इस वजह से यहाँ लो प्रेशर एरिया क्रिएट हुआ और ये पूरा साइक्लोन हमारी तरफ आ गया। ये बहुत रेयर होता है, बहुत ज्यादा नहीं होता है। तो ये एविडेंस है क्लाइमेट चेंज की कि हमारा क्लाइमेट बदल रहा। बहुत सारे एविडेंस दूसरे भी हैं, तो हमको इस क्लाइमेट चेंज के लिए तैयार रहना चाहिए। और क्लाइमेट चेंज हमको किस तरह से हिट करेगा? क्लाइमेट चेंज हमको रेट ऑफ ट्रांसफर ऑफ वाटर और पीरियड ऑफ ट्रांसफर पे हिट करेगा। पीरियड ऑफ ट्रांसफर यानी जो हमारी बारिश की ड्यूरेशन है वो कम या ज्यादा होती रहेगी पानी। तो ये हमारी इंडिया पे जो असर पड़ने वाला है वो बारिश पे असर पड़ने वाला है। वर्षा हम बोलते हैं, वर्षा क्यों बोलते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है, पता है आपको? वर्षा इसलिए बोलते हैं, वर्ष जो है वो वर्षा से ही बना है। आप गांव में जाएंगे, किसी से पूछेंगे, भैया साल कैसा रहा, वर्ष कैसा रहा, साल कैसा रहा मतलब आपकी फसल कैसी हुई, आपकी आमदनी कैसी हुई, वो सारी चीजें वर्षा पे निर्भर है। तो आपका वर्ष कैसा है वो वर्षा पे निर्भर है। तो जब तक हमारी वर्षा ठीक नहीं होगी ना, हमारा वर्ष ठीक नहीं होने वाला है। ग्लेशियल रिवर्स पे हम डिपेंडेंट है बहुत ज्यादा, गंगा पे, यमुना पे, हमारा मेजर जो नॉर्थन इंडिया पार्ट है वो ग्लेशियल रिवर डिपेंडेंट। नॉर्मल एनुअल टेम्परेचर हमारा बहुत तेजी से, एनुअल रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन बहुत तेजी से बदल रहा है। ये जो एरिया है यहाँ पर वेस्टर्न इंडिया, यहाँ पे रेनफॉल बहुत कम होती जा रही है और राइट साइड में ईस्टर्न की तरफ थोड़ी सी बढ़ती जा रही है। इसका कारण भी क्लाइमेट चेंज है। ओके, ग्राउंड वाटर यूज इंडिया में बढ़ता जा रहा है। हमने देखा ग्राउंड वाटर हमारे पास जो है वो एकमात्र सोर्स है, और पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा ग्राउंड वाटर उपयोग करने वाले लोग कौन है? इंडियंस। चाइना और यूएस दोनों मिला के जितना पानी उपयोग करते हैं उससे ज्यादा हम करते हैं अकेले। चाइना और यूएस 112 बिलियन क्यूबिक मीटर करते हैं, क्यूबिक किलोमीटर करते हैं, और हम 250 क्यूबिक किलोमीटर करते हैं। ये 260 बिलियन लीटर होता है, इसका मतलब होता है 26,000 करोड़ लीटर पानी हम खर्च कर देते हैं, जबकि चाइना और यूएस दोनों मिला के इतना नहीं कर पाते। तो हम लोगों की स्थिति क्या हो गई? हम लोगों की स्थिति ये हो गई कि ग्राउंड वाटर हमारे पास एक सोर्स है, हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है, गर्मी हमारे यहाँ बढ़ती जा रही है, और उसके बाद भी जो हमारा पानी है उसको हम बुरी तरह से, अच्छी तरह से तो नहीं कर रहे, बुरी तरह से ग्राउंड वाटर को यूज कर रहे हैं। ग्राउंड वाटर का भी जो मैप है वो बहुत ज्यादा आपको समझ में आ जाएगा कि लेफ्ट और राइट का फर्क है। लेफ्ट साइड में जो आपको मैप, जो वेस्टर्न पार्ट है इंडिया का, वो बहुत ज्यादा प्रॉस्परस नहीं है। राइट साइड जो है वो बहुत ज्यादा प्रॉस्परस है पानी के मामले में। ईस्ट वाला जो है वहां पे पानी है, ठीक ठाक है। 54% ऑफ इंडिया जो है वो एक्सट्रीम वाटर स्ट्रेस फेस कर रहा है,
एक 54% और है डेटा, डेटा में तो कोई कमी नहीं है इंडिया में हमारे यहाँ, मैंने बताया ना हमारे पास खूब डेटा है, तो 54% और है। 54% ये है कि हमारे जो टोटल नलकूप हैं वो उसमें से 54% डिक्लाइनिंग ट्रेंड में, उनका लेवल नीचे जा रहा है। ओके, ग्राउंड स्टेटस बता दूं इंडिया में जल्दी जल्दी आपको मैं, तो बहुत ज्यादा नॉर्थ वेस्ट में जो हालत है वो बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। 100% से ज्यादा हम पानी निकाल चुके हैं। 100% से ज्यादा निकालने का मतलब जितना हमारा वार्षिक रिचार्ज होता है, जितना हमारी एनुअल इनकम है, उससे ज्यादा हम ईएमआई पे कर रहे हैं। मतलब जितना हमारी एनुअल रिचार्ज है उससे ज्यादा हम पानी निकाल लेते हैं, दैट इज मोर देन 100%। ये वेस्टर्न नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया की हालत है। ओके, बहुत सारे एविडेंस है क्लाइमेट चेंज के, और उसमें एक माइक्रोजोनेशन किया है एक इंस्टीट्यूट ने, वो मैं आपको जल्दी जल्दी बता दूं कि एरिड से सेमी एरिड चेंज हुआ है, या एरिड यानी बहुत ड्राई से कम ड्राई, लेकिन सेमी एरिड टू एरिड भी चेंज हुआ है। तो ये क्लाइमेट चेंज का जो बहुत ज्यादा माइक्रोजोनेशन हुआ है, उसमें टोटल एरिया विद क्लाइमेट शिफ्ट माइक्रोजोनेशन पे अगर आप स्टडी करें भारत का, तो 27% भारत में हम या तो सूखे एरिया से गीले एरिया की तरफ जा रहे हैं, या गीले एरिया से सूखे एरिया की तरफ जा रहे हैं। ज्यादातर हिस्सा वो है जो सूखे एरिया की तरफ जा रहा है। इसका मतलब यह है कि रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन बहुत अनइवन हो गया है। हमारा क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है उसको चेंज करने की जरूरत है, बहुत ज्यादा माइक्रोजोनेशन करने के बाद में। टेम्परेचर हमारा बढ़ता जा रहा है, और एक सिंगल 2.5 डिग्री सेंटीग्रेड अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो 25% हमारी धान की खेती कम हो जाएगी, और नहीं भी ज्यादा चेंज होता है, 1.5% 1% भी चेंज होता है तो भी हमारी 10% उपज कम होने का अनुमान है। ये हालत है, क्योंकि हमारा फूड ग्रेन भी हमारा कम होने वाला है, खेती हमारी कम होने वाली है, उपज हमारी कम होने वाली है क्लाइमेट चेंज की वजह से। वाटर रिसोर्सेज पे भी असर पड़ेगा, कुछ एरियाज हैं जहाँ पे ड्राई सीजन जो रेनफॉल है, ड्राई सीजन रेनफॉल बहुत जरूरी है, जिसको मावठा बोलते हैं ठंड की बारिश, वो 6 से 16% कम हो गई है भारत में, जिसकी वजह से हमारी जो रबी की क्रॉप है वो आती है, वो हमारे लिए बहुत खतरनाक संकेत है। और जबकि जो मेन बारिश का सीजन है उसमें 10 से लेकर 31% तक वृद्धि हो रही है। मैंने आपको बताया ना ड्यूरेशन ऑफ ट्रांसफर ऑफ वाटर वो चेंज हो रहा है, तो बारिश में आपको बहुत तेज बारिश मिलेगी, हो सकता है कोटा पूरा हो जाए, हो सकता है सरकार बोलेगी आपको तो 1000 मिलीमीटर बारिश थी उतना मिल गया तो आप सूखाग्रस्त नहीं है, लेकिन जो ड्यूरेशन है वो चेंज हो गई है। तो इंडिया के फ्रेश वाटर रिसोर्सेज और फूड प्रोडक्शन सभी पे इसका असर पड़ने वाला है। बहुत तेजी से हमारे टेम्परेचर्स बढ़ रहे हैं, वाटर स्ट्रेस और फूड स्ट्रेस बढ़ने वाला है, गंगोत्री ग्लेशियर हमारा पीछे जा रहा है, इट इज रिट्रीटिंग बिकॉज ऑफ मेल्टिंग। तो क्या करना है हमको, अडॉप्टेशन और मिटिगेशन स्ट्रेटेजीज कुछ अपनानी पड़ेंगी। यू हैव टू प्लांट मोर ट्रीज, यू हैव टू कंजर्व मोर वाटर, यू हैव टू गो फॉर रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग। देयर आर नंबर ऑफ टेक्निक्स, वी विल नॉट गो इनटू दैट, वो बहुत ज्यादा टेक्निकल हो जाएगा। बहुत सारी टेक्निक्स है पानी बचाने की, एक सिंपल टेक्निक है जिसमें हम बारिश के पानी को हमारे एक्वीफर तक पहुंचाते हैं हमारी छत पे झेल के। बहुत पहले भी हम ये सब कर चुके हैं, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, जो मुहावरा था, जो कहावत थी वो अब्दुल रहीम खान खाना ने लिखी थी, और वो एक मुगल सूबेदार थे जिन्होंने एक्चुअली इसको अपने जीवन में अपनाया था। उन्होंने बड़ी सी टनल्स बनाई थी असीरगढ़ के किले में बुरहानपुर के पास, और वो टनल्स में पानी स्टोर करके अपनी फौज को वो पानी देते थे। उनकी फौज थी 30,000 लोगों की फौज थी उनके पास बुरहानपुर में, उसके लिए पानी की व्यवस्था की थी। तो इतना अच्छा वाटर कंजर्वेशन उन्होंने किया था। अभी हमने कुछ क्वेश्चन आंसर्स हैं जो हम अभी नहीं कर सकते ऑब्वियसली, लेकिन 69% ऑफ फ्रेश वाटर इज लॉक्ड अप इन ग्लेशियर्स। मैं आपको फिर से बता दूं, ये आपको बहुत ध्यान रखने की चीज है कि फ्रेश वाटर हमारा ग्राउंड वाटर में है या ग्लेशियर्स में है ज्यादातर। वर्ल्ड वाटर डे जो है 22 मार्च को आता है, ये आपको पता होगा, नहीं पता है तो नोट कर लीजिए अगले साल जब भी 22, इस साल का 22 मार्च तो बहुत फेमस था क्योंकि उस दिन जनता कर्फ्यू लगा था, उस दिन हमारा वर्ल्ड वाटर डे भी था, उस दिन कम से कम मेरी 4 या 5 मीटिंग कैंसिल भी हुई थी, लेकिन आफ्टर दैट हमारी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग बहुत ज्यादा चालू हो गई है, चल रही है, तो काफी सारी मीटिंग्स अब वीडियो कॉन्फ्रेंस पे होती है। बहुत सारी टेक्निक्स है, बहुत सारी टेक्निक्स, इन पे हम अभी नहीं जाएंगे क्योंकि हमारा टाइम बहुत ज्यादा नहीं बचा है शायद हमारे पास। और ये ट्यूबवेल रिचार्जिंग कुछ एक्चुअल साइट फोटोग्राफ्स हैं जो किसी कॉलेज में किए हुए हैं। ये इंदौर का एक कॉलेज है, वैष्णव कॉलेज, नॉट द इंजीनियरिंग कॉलेज, वैष्णव मैनेजमेंट कॉलेज, और ये उनके ट्रस्टीज हैं जिन्होंने ट्यूबवेल रिचार्ज किया है अपने ट्यूबवेल को, आसपास गड्ढा करके फिल्टर पिट बना के, बहुत सिंपल टेक्निक है। और ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग रूफटॉप से की हुई है, ये इसलिए बताया कि ऐसा नहीं होना चाहिए, इतना खराब नहीं दिखना चाहिए, दिस इज अ डोंट काइंड ऑफ फोटोग्राफ, डूज एंड डोंट्स पे है ये।
तो आप अच्छे से करवाइए, ठीक से रूफटॉप रेन वाटर हार्वेस्टिंग भी करवा रहे हैं तो ठीक से करवाइए, इस तरीके से करवाइए। बहुत सिंपल और सरल और सुंदर दिखने वाला भी होना चाहिए। जो बच्चे आपके यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज में सिविल इंजीनियरिंग के आर्किटेक्चर के हैं उनको ये एस्थेटिक्स भी ध्यान रखना चाहिए अगर हम नेचर के लिए कुछ काम करते हैं। तो बहुत सारी चीजें हैं जिस पे बात करना चाहिए। एक बड़ी इन्फॉर्मेशन या जानकारी जो आपसे शेयर करना चाहता हूँ, मैग्सेसे अवार्ड बहुत साल पहले मेरे एक मित्र हैं उनको मिला था, मित्र गुरु सब कुछ है, फ्रेंड फिलोसोफर गाइड राजेंद्र सिंह जी, उनको मैग्सेसे अवार्ड मिला था। आज वो पानी के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते हैं और मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं। ध्यान दीजिए वो क्या कर रहे हैं, उनको फॉलो करिए, ट्विटर पे, फेसबुक पे, इंटरनेट पे फॉलो करिए। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं गंगा के ऊपर। इंदौर आते हैं, उज्जैन आते हैं, हमारे साथ में कुछ कुछ काम करते रहते हैं। तो फर्स्ट नेशनल अवार्ड उनको रोटरी का मिला था। लेकिन ये बहुत सारी वर्टिकल शाफ्ट्स हैं जो हम लोग करते रहते हैं इस तरह के डिजाइंस, और ये आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारी जगहों पे। आपको क्या करना है एज ए स्टूडेंट, एज ए टीचर, आप क्या कर सकते हो? ये क्लीन स्लेट थी मेरे लिए। मैं सोच रहा था आपसे सजेशन मांगूंगा, लेकिन अभी इंटरेक्टिव नहीं है मीटिंग, तो आप अपने सजेशन लिखिएगा। लेकिन उसके पहले मैं जल्दी जल्दी बता दूं आपको, लर्न मोर अबाउट वाटर, एजुकेट अदर्स अबाउट वाटर मैनेजमेंट, गो टू ए विलेज। आपका कॉलेज जो है वो रूरल एरिया में ही होगा, आसपास कहीं कोई ना कोई गांव जरूर होगा। आप, मैं टीचर्स को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो स्टूडेंट्स के लिए कोई प्रोग्राम्स बनाए कि वो विलेज जा सके, आसपास में किसी गांव में जाएं, उनकी प्रॉब्लम्स को समझे, अगर पॉसिबल है तो उनके वाटर इश्यूज पे हेल्प करने की कोशिश करें। यू कैन टेक अप कॉलेज प्रोजेक्ट एक्टिविटीज ऑल्सो ऑन वाटर मैनेजमेंट, फॉर्म ए वाटर क्लब इन योर कॉलेज, ऑर्गेनाइज अवेयरनेस एक्टिविटीज, स्टार्ट फ्रॉम योर होम, टेल योर फैमिली एंड नेबर्स अबाउट वाटर इश्यूज, इंस्टॉल ए रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम इन योर हाउस एंड एनकरेज अदर्स, दूसरों को भी एनकरेज करिए, वाटर क्लब बनाइए, अपने कॉलेज की एक्टिविटीज करिए। एक छोटी सी स्टोरी के साथ मैं खत्म करना चाहूंगा। ये मेरे एक और मित्र हैं बच्चू सिंह जी, बहुत फेमस नहीं है, लेकिन ये जो है ये अलीराजपुर के आगे एक गाँव में रहते हैं, और इनसे जब हम मिलने गए पहली बार, तो ये उस समय हम कुछ ट्रेडिशनल नॉलेज के ऊपर कुछ डेटा कलेक्ट कर रहे थे। ट्रेडिशनल नॉलेज में इनके पास एक नॉलेज है बहुत अच्छा, जो अभी वैलिडेट नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी नॉलेज है उनको कि सांप काटने का इलाज कैसे किया जाता है, उसके लिए कुछ जड़ी बूटियां ये उगाते हैं। तो इनसे मिलने गया था मैं, इनका खेत देखने के लिए और वो जड़ी बूटियों के बारे में जानकारी लेने के लिए। तो बहुत अच्छे आदमी है और एनवायरमेंट पे इनकी जो समझ है, इस वजह से मैं आपसे जिक्र कर रहा हूँ इनका। तो ये मैं ऐसा दिखता था 10 साल पहले, बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ है, लेकिन ये जड़ी बूटियां हैं जो ये उगाते थे। और मैं इनको बताता रहा कि आपको कहाँ पानी कहाँ मिल सकता है, आपके खेत में कहाँ नहीं मिल सकता है, ये वो सब ये सुनते रहे शांति से मेरा लेक्चर, जैसा मैं आपको लेक्चर दे रहा हूँ करीब 50 मिनट से, इनको भी 10-15 मिनट का लेक्चर दिया। लेकिन फिर मेरे को ये अपना खेत, 2-3 खेत छोड़ के एक जगह लेके गए, और इस जगह पर उन्होंने एक कुआं खोदा हुआ है जो मुश्किल से 1.5 मीटर गहरा है। यहाँ से 1.5 मीटर है ना, 5 फिट, मात्र 5 फिट पानी पूरा भरा हुआ है। और मेरे को तो बड़ा आश्चर्य हुआ कि इतनी कम गहराई पे इनके पास इतना पानी है, काफी सारा पानी है। तो मेरा तो ईगो हर्ट हो गया, भाई मैं जियोलॉजिस्ट हूँ, मैं ज्यादा जानना चाहिए मुझे इससे, तो मेरे को ज्यादा आता है, ऐसा ईगो हम सब में है। उस ईगो को थोड़ा दूर करें, हम थोड़ा अपने आसपास की समझ को बढ़ाएं, ये मेरा कहने का मतलब है। और उससे भी ज्यादा खूबसूरत बात ये पता चली कि ये अपने गांव के सरपंच थे, तो सरपंच काल के आखिरी दिन जब सबके कुएं वगैरह खुद गए शासकीय सहायता से, तब इन्होंने शासकीय सहायता से मात्र 700 रुपए में इस कुएं को बनवाया, मात्र 700 रुपए, एक JCB ली, 2 घंटे में उसमें कुआं खुदवाया, सही जगह चुनी, और वो सही जगह इन्होंने अपने अनुभव से चुनी, और ये पानी इतना आ गया। मैंने इनको कुछ एडवाइस और देने की कोशिश की, क्योंकि मेरा साइंटिफिक ईगो, साइंटिस्ट का जो ईगो है वो तो सामने था, मैं इनसे ज्यादा जानता हूँ। मैंने इनको बोला कि इसमें पानी बहुत है, आप ऐसा करिए इसमें कितने हॉर्स पावर का पंप आपने लगा रखा है, बोले 2 हॉर्स पावर का। मैंने कहा इसमें 5 हॉर्स पावर का पंप लगा लीजिए, आप थोड़ा ज्यादा पानी आपको मिलेगा। तो उनका जवाब ये था कि सर हम उतना ही लेते हैं जंगल से, जंगल मतलब एनवायरमेंट, जंगल मतलब पर्यावरण, हम जंगल से उतना ही लेते हैं जितने की हमको जरूरत होती है। कितना सुंदर आंसर है, देखिए कितना सुंदर, कि हम जंगल से उतना ही लेते हैं जितने की हमको जरूरत होती है। मैंने उनको फिर दूसरा लालच देना चाहा, लालच ये था उनसे पूछा कि आपने बताया था कुछ जड़ी बूटियों में ज्यादा पानी लगता है, तो आप 5 हॉर्स पावर की मोटर इसमें डाल लेंगे तो आपको ज्यादा पानी मिल जाएगा। तो उनका जवाब दूसरा था, उनका जवाब ये था, वो मेरे को आगे ले गए। और एक और फोटो उन्होंने मुझे बताया जहां पे वो अपनी खेती कर रहे हैं, और वो जगह है इसी नाले के आगे एक बेड में वो अपनी उन फसलों को लगाते हैं जिसमें ज्यादा पानी लगता है। क्या कर रहे हैं, बहुत सिंपल है, नाले के अंदर एक अंडर करंट होता है,
अंडर करंट यानी नाले के बेड के नीचे पानी बहता रहता है, जो किसी के काम का नहीं, नाले के ऊपर पानी नहीं बह रहा है, लेकिन वो अंडर करंट है और उस अंडर करंट की वजह से वो अपनी फसलें उगा रहे हैं। क्या किया उन्होंने, वो कोई जियोलॉजिस्ट नहीं है, वो कोई इंजीनियर नहीं है, उन्होंने उस पानी का उपयोग किया जो बह के जा रहा था, किसी के काम का नहीं था, नंबर एक। नंबर दो, उस एनर्जी को बचा लिया, उस कार्बन फुटप्रिंट को घटा लिया, जो अगर वो पंप लगा के इस नाले से पानी अपने खेत तक ले जाते उसको घटा लिया उन्होंने, उसको कम कर लिया। तो ये हमको सीखने की बात है कि ये जो कॉमन सेंस है ये हम सब में होना चाहिए। वी नीड मोर पीपल लाइक हिम गोइंग टू द वॉटर रादर देन मेकिंग इट कम टू यू। ये उनसे सीखा मैंने, बच्चू सिंह जी से जब मैंने पूछा कि ये आपके दिमाग में आई कहाँ से, तो उनका कहना था कि हमारे गाँव में कहावत है कि हम पानी के पास जाएं, पानी को अपने पास नहीं बुलाएं। कितनी सुंदर बात है, कितना सुंदर सोच है। इसी के साथ मेरे ख्याल से एक छोटी सी सिंपल कुछ हिंट्स हैं। बी वेजिटेरियन, डू नॉट वेस्ट वाटर, चेंज योर लाइफस्टाइल, यूज द 4R प्रिंसिपल। एक हमने एक R और जोड़ा है इसमें, 4R प्रिंसिपल में, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल, रिचार्ज, एंड 5th R इज रेस्पेक्ट। सो रिड्यूस योर वाटर यूज, रीयूज वाटर, रिसाइकल वाटर, रिचार्ज वाटर, एंड respect water. So it is now 5R principle with respect. Thank you very much. Thanks a lot. और इसी के साथ हम जो है अपनी बात को समाप्त करते हैं, और हम चाहते हैं कि आगे अगर कोई questions आपके हों तो आप हमसे पूछ सकते हैं। Thank you very much. Thank you so much, sir. बहुत knowledgeable session था, even I should say eye opener session था आपका। तो कुछ क्वेश्चंस हैं चैट सेक्शन में। एक क्वेश्चन है सर कि हाउ मच परसेंट ऑफ जीडीपी वी स्पेंड ऑन वाटर प्रोजेक्ट्स एंड व्हाई मोर देन 700 प्रोजेक्ट्स आर स्टिल अंडर कंस्ट्रक्शन सिंस 1983। सी वाटर प्रोजेक्ट्स में जो हमारा वाटर रिसोर्सेज मिनिस्ट्री का जो बजट है वो है 1,00,000 करोड़ का, बहुत ज्यादा नहीं है। सो दैट इज अबाउट 16% ऑफ जीडीपी। So 16% of GDP we spend on water budget. That includes groundwater, that includes surface water projects also. And why these projects are stopped? I mean, why these projects are still lagging behind? That is not because of want of money actually. That is not because of the water constraint या कोई money constraint है हमारे पास. That is because of lack of supplies, the lack of willpower basically on the part of various agencies which are involved in. Okay, and sir, one more question is there. A student है, he is asking कि गांव में एक problem face कर रहे हैं ये लोग कि nowadays जो ट्यूबवेल है उसका water level बहुत जल्दी down हो रहा है। Yes. तो उसको up करने के लिए मतलब क्या solution हम लोग कर सकते हैं? हाँ, उसके ये कौन से गांव में रहते हैं उस पर भी depend करता है, लेकिन फिर भी कुछ चीजें common है। जो चीजें कॉमन है वो ये है कि हमको उस वाटर लेवल को नीचे जाने के कारण समझना पड़ेंगे। दो कारण है, एक कारण ये है कि उसमें या तो रिचार्ज नहीं हो रहा है, तो पानी का रिचार्ज उसमें हमको बढ़ाना पड़ेगा, दैट इज कॉल्ड सप्लाई साइड। हम उसकी सप्लाई बढ़ाएं, पानी की सप्लाई ट्यूबवेल के लिए, जो रेन वाटर है उसको इकट्ठा करें, रेन वाटर को एकत्रित करें और उसको ट्यूबवेल की तरफ डाइवर्ट करें, उसके आसपास को रिचार्ज स्ट्रक्चर बनाएं। दूसरा है जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट इज डिमांड साइड मैनेजमेंट। वो ज्यादा जरूरी है, डिमांड साइड मैनेजमेंट यानी हम जितना पानी उस बोरवेल से निकाल रहे हैं शायद उसमें बढ़ोतरी हो गई है। वो ट्यूबवेल हमको रोज मान लीजिए 1,00,000 लीटर पानी दे सकता था, हम उसे 1,50,000 लीटर निकालने की कोशिश कर रहे थे। अब बच्चू सिंह का एग्जाम्पल मैंने दिया था कि हमको जंगल से उतना ही लेना चाहिए, जंगल मतलब एनवायरमेंट, जितने की हमको जरूरत है। तो हमको अपनी जरूरतों को सीमित करना चाहिए, और सीमित करने का मतलब ये नहीं है कि मैं कह रहा हूँ कि हम कोई कम पानी में रहना सीख जाएंगे, ऐसा नहीं है। हमको अपने गांव का वाटर बजट, जिस गांव में आप रहते हैं वहां का वाटर बजट बनाइए। आप समझदार हैं, आप बजट का मतलब समझते हैं, एक इनपुट साइड होती है, एक आउटपुट साइड होती है। तो जो वाटर बजट है हमारा, उस वाटर बजट को बना के और देखिए पानी हमारा गांव का कहां खर्च हो रहा है। पानी जो है ना वो साझी संपत्ति है, इट्स अ शेयर्ड रिसोर्स, इट्स नॉट योर ओन इंडिविजुअल। आपका जो 25 एकड़ का या 50 एकड़ का या 5 एकड़ का या 2 एकड़ का खेत है, पानी सिर्फ उसके नीचे नहीं है। जो पानी आपके 2 एकड़ के खेत के नीचे है, वही पानी आपके बगल वाले किसी किसान के 100 एकड़ के खेत के नीचे भी है। तो वो जो पानी विड्रॉ कर रहे हैं उसका असर आपके ऊपर पड़ रहा है, वो जो पानी इरिगेट कर रहे हैं उसका असर आप पे पड़ रहा है, वो जो पानी के कंजर्वेशन के काम आपके अपने उनके फील्ड में कर रहे हैं उसका असर आपके ऊपर पड़ रहा है। तो ये आपको समझना पड़ेगा कि हमको अपनी डिमांड साइड भी हमको मैनेज करना पड़ेगी, सप्लाई साइड तो क्या है। और कौन से गांव से अगर बता दें तो LP ग्रिड।
हाँ सर, ये यूपी का डिस्ट्रिक्ट जालौन के गांव में। ओह वंडरफुल। यूपी में देखिए, यूपी का मैं आपको एक किस्सा बताऊंगी। मैं कानपुर के पास में, फतेहाबाद एक जगह है कानपुर इलाहाबाद के बीच में, जहां से गंगा जी मुश्किल से 7 किलोमीटर दूर है। वहां की एक फैक्ट्री विजिट पे गया तो वो फैक्ट्री मैनेजर बोलते हैं सर पानी हमारे बहुत नीचे चला गया। मैं कितने नीचे चला गया? बोले सर 65 फीट पे चला गया। अब मध्य प्रदेश के जो लोग हैं वो 65 फीट पानी नीचे जाने पे हंसते हैं, 65 फीट पानी नीचे चला गया, परसेप्शन की बात है। तो यूपी में जालौन में अगर पानी बहुत नीचे चला गया है तो इसका मतलब ये है कि उनके यहाँ पे ओवरड्रॉल है, कि रिचार्ज की प्रॉब्लम नहीं है। वहां पे रिचार्ज तो काफी है, बारिश भी ठीक ठाक होती है, रिचार्ज भी अच्छा हो रहा है जालौन में, लेकिन हो सकता है कि उनका विड्रॉल ज्यादा हो रहा हो, ये भी कारण है, या फिर किसी कारण से कोई वाटर सोर्स उनका चेंज हुआ हो आसपास से, उसको भी उनको देखना चाहिए। और वाटर बजट तो जरूर बनाए अपने गाँव में। जी ओके सर, वन मोर क्वेश्चन। यस श्योर। He is asking about optimization of conjunctive use, planning for multi-purpose projects. Wonderful, wonderful, wonderful. Conjunctive use के बारे में बता दूं। Conjunctive का मतलब जैसे conjunction होता है ना, English grammar में conjunction का मतलब होता है दो चीजों को join करना, वो conjunction होता है, joining, hyphen के साथ में हम join कर देते हैं। तो conjunctive use of water का मतलब होता है दो तरह के पानी को एक साथ use करना, जैसे surface water और ground water। ये बहुत जरूरी है समझना कि हमारे कई गांवों में, कई शहरों में, कई इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स में भी ग्राउंड वाटर हो सकता है बहुत अच्छी मात्रा में अवेलेबल हो, और सरफेस वाटर जो है हमको वो भी अवेलेबल हो। तो ऐसे स्थिति में हमको क्या करना पड़ेगा कि हमको अपने मौसम के अनुसार हमारा वाटर यूज चेंज करते रहना पड़ेगा। हमारा ग्राउंड वाटर हमको मान लीजिए फरवरी मार्च तक अवेलेबल है, मार्च के बाद में हमको अवेलेबल नहीं होता किसी कारण से, तो हमको मार्च तक अपना सरफेस वाटर यूज कम करके ग्राउंड वाटर यूज बढ़ा लेना चाहिए। दैट इज कंजंक्टिव यूज। कंजंक्टिव यूज इज कि हमको सरफेस वाटर और ग्राउंड वाटर के अच्छे मिक्स को बना के बढ़ा के अपना काम करना चाहिए। और जहां तक मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स की बात है, मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स से गुड कंसेप्ट, वंडरफुल कंसेप्ट, कि पर्पज जो हमारा डैम बनाने का या रिजर्वर बनाने का है वो दो तरह का या तीन तरह का या चार तरह का हो सकता है। हो सकता है उसी से हम ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई करना पड़े, उसी से हम इरिगेशन वाटर को फीड करें, उसी से हम फैक्ट्री के लिए भी पानी दें। तो ऐसे मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स हमारे हो सकते हैं, और उनकी लोकेशंस इस पे से डिसाइड होती हैं कि वो कौन से एरिया को फीड करना चाहते हैं। तो मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट्स और कंजंक्टिव यूज ऑफ वाटर, ये हमारे देश की बहुत बहुत बड़ी जरूरत है इनफैक्ट, क्योंकि हमारे यहाँ पे कई जगहों पर ऐसा है कि हमारे 8 महीने ग्राउंड वाटर बहुत अच्छा होता है लेकिन बाकी 4 महीने नहीं होता। मुसीबत क्या है? मुसीबत यह है कि उन्हीं 4 महीनों में जब ग्राउंड वाटर नहीं होता है तभी हमारे पास सरफेस वाटर की भी कमी हो जाती है। पर उस सरफेस वाटर की कमी को दूर करने का एक तरीका है कि आप उसको स्टोर करके रखें लंबे समय के लिए, उसको तब उपयोग ना करें जब ग्राउंड वाटर अवेलेबल हो। तो जो हम क्लाइमेट चेंज की मिटिगेशन स्ट्रेटेजी है, रेजिलियंस की या मिटिगेशन की, वो एक बड़ी स्ट्रेटेजी ये है कि हमको पीरियड ऑफ यूजेज को शिफ्ट करना पड़ेगा। हमारा जो पीरियड ऑफ यूजेज, हम कब उसको यूज करना चाहते हैं? हम उसको अक्टूबर से फरवरी यूज करना चाहते हैं या फरवरी टू जून यूज करना चाहते हैं? इसको हमको शिफ्ट करना पड़ेगा। पानी अब सिर्फ एक एंटिटी नहीं रहा, उसको टाइम के डायमेंशन में भी हमको समझना पड़ेगा। जो टाइम डायमेंशन है वाटर साइकिल का, उसको समझना पड़ेगा, और तभी हमको ये कंजंक्टिव यूज की जो महत्व है वो भी समझ में आएगा। कंजंक्टिव यूज इंडिया में और काफी पॉसिबल है, बहुत सारे तरीके से पॉसिबल है। इट्स अ वंडरफुल कंसेप्ट, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसके लिए बहुत काम कर रही है कंजंक्टिव यूज के ऊपर। हमारी सारी ग्राउंड वाटर बेस्ड जो स्कीम्स एंड ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई स्कीम्स, वो अब सरफेस वाटर पे शिफ्ट हो रही है। जी सर, एक स्टूडेंट ने और क्वेश्चन किया है। जी श्योर। कि ही इज आस्किंग अबाउट कि मद्रास के आईआईटी कॉलेज की टीम ने एक इन्वेंशन किया है, एटमॉस्फेयर वाटर जनरेटर, ओके, जिसका नाम वायु जल है। प्रोजेक्ट है, इसलिए बहुत सेफली कमेंट कर रहा हूँ। इज ए डिजास्टर, इट्स ए डिजास्टर, बिकॉज वॉट इज गोइंग टू डू, इट इज गोइंग टू एक्चुअली एक्सट्रैक्ट ह्यूमिडिटी फ्रॉम द एटमोस्फियर। That is nothing new in that. We worked on that in 2009-2010, even before that. Kutch mein, Gujarat mein, 2009-10 mein, atmospheric water generators were there in use. Jo atmosphere se humidity leke aur bahut kam, around 4 to 5 liter
ऑफ वाटर पर डे जनरेट कर पाते हैं, लेकिन पीने के पानी के लिए जब कच्छ जैसी जगह में या रेगिस्तान है और ह्यूमिडिटी बहुत ज्यादा है, आसपास की ह्यूमिडिटी, वहां पे आपको अगर वो मिल जाता है पानी तो 4-5 लीटर पानी भी बहुत होता है। लेकिन चेन्नई जैसी जगह में उस एटमॉस्फेरिक वाटर जनरेटर को यूज करना, आई वुड से कि चेन्नई में ह्यूमिडिटी ऐसे ही बहुत कम है शहर में, जो ह्यूमिडिटी है वो सी कोस्ट के कारण, लेकिन जो अर्बन एरियाज है, अर्बन एरियाज में तो लोगों को खुद को पानी की कमी है, इवन एटमॉस्फेयर में पानी की ह्यूमिडिटी की कमी हो जाती होगी जब बहुत ज्यादा लोग वहां पे यूज कर रहे हैं उस ह्यूमिडिटी को, तो उसमें से फर्दर फिर ह्यूमिडिटी माइनस कर लेना, इट्स नॉट एन इन्वेंशन एज सच, इट्स अ फाइंडिंग काइंड ऑफ, और इट्स अ रीडेवलपमेंट रीकंस्ट्रक्शन। जो पहले हम वाटर जनरेटर यूज कर चुके हैं, व्हाट इज योर एयर कंडीशनर डूइंग? एयर कंडीशनर इज अ वाटर जनरेटर। व्हाट डज एयर कंडीशनर डू? एयर कंडीशनर आपको वाटर वेपर को वाटर में कन्वर्ट कर देता है, obviously. मेरे ख्याल से मेरे घर के बाहर जो एयर कंडीशनर है, मेरे ऑफिस के बाहर जो एयर कंडीशनर है, वो दिन भर में 10 लीटर तो प्रोड्यूस कर देता है, लेकिन हम किस कॉस्ट पे करना चाहते हैं? उन्होंने IIT ने क्या डिजाइन लिया है, वो मेरे ख्याल से सोलर पावर बेस्ड होगा डेफिनेटली, और सोलर पावर बेस्ड ही होना चाहिए, अगर नहीं है तो आई वुड सजेस्ट कि सोलर पावर बेस्ड हो, ताकि वो कम से कम एनर्जी इंटेंसिव ना हो जाए कि हम 5 लीटर पानी के लिए जो है वो 5,000 रुपए की बिजली जलाने लगे, ऐसा ना हो जाए कहीं। तो चूंकि हर चीज को हमको डॉलर्स में कन्वर्ट करने की आदत पड़ गई, तो हमको डॉलर्स में नहीं बल्कि मनी में कन्वर्ट करने की आदत पड़ गई, तो हम ये सोचना चाहिए हमको कि हम किस चीज को किस कॉस्ट पे, एनवायरमेंटल कॉस्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है इसमें सोचने की, कि अगर हम ह्यूमिडिटी एटमॉस्फेयर से निकाल रहे हैं तो व्हाट इज द एनवायरमेंटल कॉस्ट ऑफ इट। तो बहुत बहुत ज्यादा बड़ा इन्वेंशन नहीं है, ठीक है, बट दिस इज माई टेक, एक्चुअली माई टेक। ओके सर, थैंक यू सो मच। And now I would like to request Principal of VGI Indore, Dodia sir, to give vote of thanks. Oh, wonderful. Dodia sir? Abhishek Mishra sir? Dodia sir ko unmute kar dijiye please. Yes, ma'am. Dodia sir को अनम्यूट कर दीजिए। विक्रांत प्रणाम के रूप में आपका अभिवादन करना चाहूंगा सर। थैंक यू। विक्रांत परिवार में, विक्रांत संस्था में एक दूसरे का हम अभिवादन विक्रांत प्रणाम के रूप में करते हैं। एंड काफी रोचक ये सत्र रहा सर, काफी छोटा रहा, मतलब मैं आपसे एक निवेदन और करना चाहूंगा कि भविष्य में आप यहाँ एक प्रत्यक्ष रूप में आए और हमारे छात्रों को और यहाँ से चर्चा करें, काफी, क्योंकि ये विषय ऐसा है कि इसमें काफी विस्तार से चर्चा की जा सकती है। जरूर। काफी मतलब आई ओपनिंग सेशन रहा, आंकड़े काफी चिंताजनक है, जागरूक करने वाले हैं, और धन्यवाद सर, आपका हृदय से आभार व्यक्त करना चाहूंगा मैं अपने छात्रों की तरफ से और शिक्षकों की तरफ से और संपूर्ण विक्रांत परिवार की तरफ से। Okay, thank you so much, sir. Thanks a lot. Thank you, sir. Thank you so much. It was a wonderful session. Thank you, Satyanarayan ji. Your speech was really wonderful. Thank you, sir. No, you had given that Sachin thing. I recollect that song. It was it was very sentimental. And your 5 R's, which you said, respect. We have to respect environment. Water is our precious resource. Water ke bina kuch nikal sakte hain. और ये बैंगलोर में यही हालत है अभी, वाटर का इशू हो गया अभी। सो आई थिंक यू हैव गिवन अ वंडरफुल टॉक एंड इट हैज एनलाइटेंड अस। थैंक्स, थैंक यू सो मच। थैंक्स, थैंक यू सर।